أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة، لا أقسم بيوم القيامة، ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان ولن نجمع عظاما، بلى قادرين، بلى قادرين على سوي بنانا، بل يريد الإنسان، بل يريد الإنسان ليفجر أماما، يسأل أيان يوم القيامة، فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان، يقول الإنسان، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان، ينبأ الإنسان يومئذ، يومئذ بما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرة، ولو ألقى معاذيرة، لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا، كلا، بل تحبون العاجلة، كلا بل تحبون العاجلة، وتذرون الآخرة، وجوه يومئذ باسرة، وجوه يومئذ ناظرة، إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة، تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق، وظن أنه الفراق، والتفت الساق بالساق،
إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أيحسب الإنسان أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. سورہ قیامہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، تو اگر ہم شروع کے سورے جو میں نے ابھی تک لیے ہیں، کتنے سورے ختم ہو گئے ابھی تک؟ 47 سورے. اس کے اندر زیادہ ٹاپک آپ کو کیا نظر آیا؟ احکامات نظر آئے کہیں؟ مسئلے مسائل نظر آئے کہیں آپ کو؟ نہیں. توحید، رسالت، آخرت، یعنی قیامت کے بارے میں خاص طور سے زیادہ امفسائز کیا گیا، زیادہ توجہ، زیادہ فوکس، زیادہ جو فوکل پوائنٹ، سینٹرل پوائنٹ، بہت زیادہ جو محور جس کو کہتے ہیں، یعنی کہ جو ٹاپک جس کے اطراف گھوم رہا ہے، اکثر قیامت کے بارے میں تھا. تو قیامت کے بارے میں جیسا کہ میں نے پوسٹر پہ اعلان کیا کہ درمیان میں ہم جو جو ایلیگیشن ہے اس کے بھی جوابات دیتے جائیں گے. سورہ نبا میں اگر آپ غور کریں گے ایک پانچ منٹ میں، ذرا پرانے سوروں سے متعلق جو غلط فہمیاں یا اعتراضات یا ڈاؤٹس آتے ہیں دائیوں کو، اس کے جوابات دیتا ہوں میں انشاءاللہ. پھر اس کے بعد میں آتا ہوں شروع کے 12 سورے، سورہ فاتحہ سے لے کر الفاتحہ، سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ یوسف تک 12 سوروں پر انشاءاللہ میں. اور ابھی تک جو ہے 2-3 منٹ دے رہا تھا میں، لیکن چونکہ سورے ذرا بڑے ہیں، کتنے منٹ دیں گے ہم؟ 5 منٹ. تو انشاءاللہ ذرا آرام سے جا سکتے ہیں، تھوڑا آرام سے، تاکہ ہمارے بھائی بھی ہمارے ساتھ، اور کہیں اردو پرابلم آیا تو بتا دینا آپ لوگ بھائی، وہ واٹس ایپ میں نہیں آ جائے. یہ سوروں کے اندر، سورہ نبا میں اگر آدمی غور کرے گا تو پنرجنم کا جو کانسیپٹ ہے نا، مار سکتے آپ پنرجنم کا کانسیپٹ، باطل میں بڑی کمزوری ہے. پنہ جنم، پنر جنم، پنہ جنم مانے جنم کے بعد ایک اور زندگی. کسی بھی ڈکشنری میں، دنیا کے کسی بھی سنسکرت ڈکشنری میں پنر کا، پنہ پنر کا معنی بار بار کا نہیں آتا، ایک آ سکتا، اس کے بعد کی ایک زندگی. وہ تو ہمارا اسلام میں بھی کانسیپٹ ہے نا، بادل موت، بعد بادل موت، مرنے کے بعد ایک اور ایک مرتبہ اٹھایا جانا. تو بار بار کی زندگی کا کانسیپٹ بہرحال نہیں ہے. تو یہ ورڈ کو لے کر بعد میں، جیسا ہمارے پاس فقہی کتابیں ہوتی ہیں، ان کے پاس بھی سمرتیز ہے، بہت سارے فقہی کتابیں، اس کے اندر شرح کرتے ہوئے یہ لوگ اپنی طرف سے بڑھا لی ہیں. کتابوں کے اندر ایسا کوئی ڈیٹیل نہیں ہے. اب ٹھیک ہے بھائی، بات کی ایک زندگی ہندو مت کی کتابوں کے حساب سے بھی ثابت ہو رہی ہے، لیکن وہ زندگی آتی کیسا، ڈیٹیل کچھ ہے نہیں ہے. یہاں پر تو ایک ایک مائنیوٹس ڈیٹیل بھی ہے.
वो क़यामत कैसा कायम होती, फिर नाजियात में जाएंगे, फिर वो अबरार किसको कहते हैं, फुज्जार किसको कहते हैं, वो नामे अमल कैसे मिलता, वो क़यामत कायम होए तक भी तारों का क्या हाल रहे, इतने डिटेल दुनिया के किसी भी मजहबी किताब में आपको नज़र नहीं आती। एक ऐसी टॉपिक जो इंसान के लिए हकीकत बनकर आने वाली है। तो सबसे पहले अब यह पुनर्जन्म का कॉन्सेप्ट कैसा गिरता है, बातिल में कमजोरी कैसी है। देखिए आप, पुनर्जन्म का कॉन्सेप्ट जो हमको अभी तक बतलाया गया, जितने भी लोगों ने पंडितों से हमारी बात हुई, हैदराबाद का अल्हम्दुलिल्लाह कोई चर्च और कोई मंदिर अल्हम्दुलिल्लाह ना बची, अल्लाह का शुक्र, जहां पर मैं ना गया हूँ फिजिकली, मैं जाकर खुराने में देकर आया, अल्लाह का शुक्र। तो जब मैं MBA करता था उस वक्त पर कॉलेज का जमाना था ना, तो पैंट शर्ट पहन लेके करके इधर कॉलेज, इधर साथ में दावती काम भी, तो बड़ी आसानी से। तो हमारे बहुत सारे साथी भी यहाँ पर शायद कॉलेज गोइंग और स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं, तो उनको भी चाहिए कि ज़रा ये एज में बहुत कुछ कर ले सकते हैं, बड़े लोग कुछ भी गलती भी हो तो बड़े लोग आ रहे बचा लेते, तो बड़े हो के बाद देख समझ से करना पड़ता। इसका मतलब ये नहीं कि बगैर उसूल के काम करें, उसूलों से करना चाहिए, ट्रेनिंग लेकर करना चाहिए। तो उस दौरान जो जो भी पंडितों से मेरी बात हुई, तो जो तसव्वुर भाई क्या है पुनर्जन्म का कॉन्सेप्ट, तो वो लोग ये कहते थे कि भाई पुनर्जन्म का कॉन्सेप्ट ये है कि अगर उसमें अलग अलग टाइप के मिले, नॉर्थ इंडिया में पुनर्जन्म कॉन्सेप्ट समझाने वाले इधर अलग मिले, साउथ इंडिया के इधर अलग मिले, खैर आखिरी में जो जिस्ट है ना वो ये है कि अगर हम अच्छा करेंगे तो इसके बाद वाले जन्म में हमारे साथ क्या होगा, हम अच्छे रहेंगे, अच्छा होते होते आखिरी में मुक्ति मिलती, जाके फना फिल खुदा, खुदा में फना हो जाते, मिर जाते, यानी कि जो आत्मा का ये जो हमारे साथ जो लगा हुआ है गुनहगार का ये जो शरीर है, इससे बहरहाल आज़ाद हो जाते, एक तसव्वुर भी वो भी है, यानी अच्छे होते आने वाले दिनों में, जिस्ट ये है कि अच्छे रहते। अगर बुरा करे तो आने वाले जिंदगी में हमारे साथ बुरा होता, जानवर बन जाते फला फला फला। अब इसके अंदर एक कमजोरी है, इसके अंदर ये है कि इसमें खुदा का मर्तबा बहुत घट जाता, अगर ये अकीदा मान ले तो नऊज़ु बिल्लाह खुदा का मर्तबा घट जाता। वो कैसा, खुदा ऊपर से बैठ के खाली खेल देख रहा, ये छोरा मिसाल तौर पे मैं आपके साथ बुरा करा और बाद में मैं कुत्ता बिल्ली बन गया समझो, ठीक है मेरे साथ मैं तो बुरा बन गया और मैं आपकी जमीन हड़प कर लिया और बाद में बिल्ली बन गया, अब फिर व्हाट अबाउट मेरी प्रॉपर्टी का क्या होगा, वो कहां से आना, मैं बिल्ली बन गया आपके प्रॉपर्टी ले लेके मैं बिल्ली बन गया समझे, आपकी प्रॉपर्टी तो गई ना, उसका हिसाब कहां से आना, चलो यहां मैं खराब हो गया लेकिन उसका उसका भी तो इंसाफ दिलाना है ना। इस्लाम में क्या, सूरह नबा में क्या, जज़ाउं विफाका, बड़ा टक्कर को टक्कर अल्लाह पूरा बदला दे के क़यामत जो कायम कर रहे हैं ना, मालिक यौमिद्दीन, क़यामत के दिन का जो मालिक है ना, वो क्या करता है, जज़ाउं पूरा पूरा निचोड़ के अगर आखिरी में जो है ये आदमी के पास नेकियां खत्म हो गए तो इसके गुनाह इसके ऊपर डाल के पूरा अजर दे, बदले को बदला देकर, यानी ऊपर वाला इतना पावरफुल है कि हर एक को उसका बदला दिला सकता। इस्लाम के आखिरत और क़यामत के तसव्वुर में खुदा का पावर बहुत हैवी बताया जा रहा है, और हिंदू मत के पुनर्जन्म के कॉन्सेप्ट के मुताबिक ऊपर वाला खाली बैठ कर तमाशा देख रहा, अच्छा इन्हें बिल्ली बन गया, इसकी जमीन मुश्किल है, जमीन नहीं मिलती, बिल्ली बन गया ना बस है, अरे मेरी जमीन आखिरत तू यहां ले रहा, मैं आखिरत में लेता हूं, बोलता एक मुसलमान छोड़ता, अरे आखिरत में नहीं भाई, थोड़ी तो भी कुछ तो भी करके भला खत्म करने की कोशिश करता, तो कुछ तो भी यहां पर इस्लाह दे, मैं जमीन ले लिया, हाँ भाई तुम्हारा क्या, मैं बिल्ली बनता ना, तुम्हारा क्या जा रहा, अरे तुम बिल्ली बन जाते, हाँ मैं बनता हूँ, मैं बनने रेडी हूँ, बिल्ली अच्छी रहती, दूध तो मिलता ना उसको, अरे तो आखिरत का डर कुछ भी नहीं, ऐसा डर जिससे कि जिंदगी चेंज हो जाए वो सिर्फ इस्लाम में, एक पॉइंट। दूसरा, क़यामत के बारे में पॉसिबिलिटी है या नहीं क़यामत की, तो इस बारे में सूरह नबा बताया जा रहा, तुमको पैदा करे तुम भी होते नहीं होते, वो पॉसिबिलिटी कौन बताए तुम्हारे को, अल्लाह ताला फरमा रहे ला उक्सिमु बियौमिल क़यामा वला उक्सिमु बिन्नफ्सिल लवामा अयहसबुल इंसानु अल्लन नजमा उज़ामा, क्या इंसान ये समझता है कि हम उसके हड्डियों को जमा नहीं करेंगे, तो क्या करे बला क़ादिरीन अला नुसव्विया बनाना, हड्डियों की बात कर रही है, ऊपर का जो चमड़ा ना एज इट इज ला के बताए थे वो, लेकिन असल में क्या है, इंसान जो आखिरत का तसव्वुर खो के बल युरीदुल इंसानु लियफ़जुरा अमामा, जरा गुनाह करना चाहता है असल में, वो चाहता है इसका हक मारे, उसका डंडी मारे, जैसा चाहे लाइफ गुजारे, ये असल चाहता है। तो अल्लाह ताला पर पॉसिबल है या नहीं पॉसिबल, तो पहली मर्तबा लाना मुश्किल है, तुमने जब वो एक्सेप्ट कर लिया तो दोबारा लाना क्या मुश्किल, तो पॉसिबिलिटी दो जो दो हो गए, दो कॉन्सेप्ट। तीसरा कॉन्सेप्ट, ठीक है भाई मैं मानता हूँ अल्लाह ताला खादिर है भाई ला ले सकते,
लेकिन अल्लाह सुभान व तआला ला रहे क्यों भाई, क्या जरूरत है, टाइम वेस्ट क्यों भाई, छोड़ दो ना हमारे को, जैसा चाहे जी लेते। तो बरे ये सवाल उससे पूछो जिसके ऊपर जुल्म हुआ है, एक ऐसा आदमी जो दुनिया की सारी अदालतें दरवाजे खटखटा दिया, उसको कहीं भी नहीं मिला, कहीं भी उसका कहीं भी उसको बदला नहीं मिला। वो आदमी कहता है ठीक है मुझे ऊपर तो मिल जाएगा एक दिन, तसल्ली तो मिली ना उसको। उस मजलूम से पूछो कि क्या क़यामत होनी चाहिए, तो मजलूम कहेगा हाँ क़यामत होनी चाहिए। उस आदमी से पूछो जिसने बहुत नेकियां की लेकिन दुनिया में उसको कुछ नहीं मिला, वो बहुत अच्छा काम कर रहा है फिर भी उसको लिमिटेड, इस दुनिया में आपको जो भी मिलेगा लिमिटेड मिलता है या अनलिमिटेड, ख्वाहिशा लिमिटेड है कि अनलिमिटेड? तो अनलिमिटेड जगह पर लिमिटेड जगह पर अनलिमिटेड चीज मिल सकती, ये दुनिया लिमिटेड है, आपके ख्वाहिशात क्या है अनलिमिटेड। अब आप अनलिमिटेड चीज को लिमिटेड जगह पर ढूंढे तो उल्टा डिप्रेशन आता, तो अनलिमिटेड चीज को कहां ढूंढना है, अनलिमिटेड में, जन्नत अनलिमिटेड है अनलिमिटेड है? दलील वलकुम फीहा मा तश्तही अनफ, तुम्हारे लिए वहां पर वो है जो तुम चाहो, क्या बोल रहे हैं, तुम्हारे लिए वहां पर वो है जो तुम चाहो, दुनिया में वो चलेगा जो मैं चाहूं। अल्लाह ताला क्या बोल रहे हैं, वमा खलक्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला, दुनिया में वो होगा जो मैं चाहूंगा, जन्नत में वो होगा जो तुम चाहोगे। तो अब इधर होना या उधर होना, इधर शराब पीते बोलते उधर की शराब गायब, अब चॉइस इज योर्स। आहा क्या जुमला के फिट पाए, ये अक्सर कहीं और रहता शायद, चॉइस इज योर्स, क्या दुनिया चाहिए तो फिर ये लिमिटेड ही मिलता। कितना भी शराब पी लो, कितना भी जिना नौज मिला, कितना भी चोरी, कितना भी ख्वाहिशात, आखिरी में वो लिमिटेड रहेंगे, अनलिमिटेड मिल ही नहीं सकता। फिर भी आखिरी में गाना गाने वाले, नाचने वाले, 27club.com पे बताया जा रहा है कि 27 एज में खुदकुशी करने वालों के नाम है उसमें, 27club.com में क्या लिखा हुआ है, 27 एज में जिन्होंने खुदकुशी की, उसमें अक्सर खुदकुशी करने वाले कौन है, या तो नाचने वाले या तो गाने वाले। हमारा नौजवान बता आह क्या सुकून मिल रहा हो गाने में, शेर जरा आप भी सुनना था। तो हमारे भाया उल्टा दाई इलल खैर बन रहे, दाई इलल शर बन जा रहे, शेखों को भी आके दावत दे दे रहे, ऐसा नहीं कि बड़े बड़े लोगों को जाए सर को दावत देना, तो शेखों को दावत देंगे अपन, जरा इधर नहीं, वो सरगने इधर नहीं है, वो बातिल के सरगने फिरौन वो हिराकल वैसा, उधर साइड पे जाना जरा, तो जरा अच्छे अच्छे सरगनों को ढूंढ के दावत का काम करके खुशी हासिल करिए, वो खुशी अलग रहती, वो खुशी फिर वो सहाबा से पूछना पड़ेगी। तो क़यामत के बारे में सवाल ये आ सकते। अब एक सवाल का जवाब देकर मैं ये भी पूरा हो जाता हूँ, सब मान लेते, बाद अजीब नए किस्म के मिलते। नेपाल में मुझे एक बुद्धिस्ट मिला, वहाँ पर देवबंद नदवा जमात इस्लामी अहले हदीस एक मिलकर एक ग्रुप बनाए हैं, पूरे उलमा हैं। तो वो लोग मुझे यहाँ से बुलाए, शेख एक आदमी है यहाँ पर, वो जो है कह रहा मैं इस्लाम कबूल करने के लिए रेडी हूँ, लेकिन एक सवाल है, एक सवाल का जवाब दे दो मैं कबूल कर लेता हूँ। वो आदमी आकर सवाल कर रहा, सवाल करते पूरे शक में आ जा रहा। तो वो लोग खुशी से पूछ सुनने जा रहे हैं, जैसे वो सवाल कर रहा उल्टा पूरे शक में आ जा। तो बोले शेख आप आइए नेपाल में आप 3 दिन के लिए, और इसका सवाल कर। मैंने कहा इंशाल्लाह, मुझे नहीं मालूम कि उस वक्त पे क्या सवाल करने वाला एग्जैक्ट, उसका कैसा वो शक में डाल दे रहा है मुझे नहीं मालूम, मैं दुआ करता हूँ। चलो गए नेपाल का वाक़ा सुना रहा। तो वहाँ पर बुद्धिस्ट, अब उसने बैठा, उसने कहा मैं इस्लाम से मुत्तफ़िक़ हूँ, कुरान हदीस सब पढ़ लिया हूँ, सब मुतमइन हूँ, एक सवाल है बस, आखिरत सब क्लियर हो गया मुझे, सब पढ़ लिया मैं, सब खाली एक सवाल है, उसका जवाब दे दो मैं कलमा पढ़ लेता हूँ। मैंने कहा ठीक है, आपका सवाल क्या है? उसने कहा देखो, अगर मैं मान लिया कि क़यामत आने वाली है, और वो मान कर मैं अब जिना छोड़ दिया, शराब छोड़ दिया, और अच्छा बच्चा बन गया समझो, और मैं कुछ भी नहीं करा, अगर कल के दिन मर जाने के बाद क़यामत कायम नहीं हुई तो मेरा पूरा गया ना, इधर तो भी कुछ एंजॉय कर ले सकता था मैं, अब आप लोगों के चक्कर में आके गया ना मैं काम से, अगर नहीं हुई तो मैं बोला नहीं भाई आप मानते नहीं, नहीं हुई तो ज़रा सोचो, आप ज़रा सोचो, आप भी सोचो ज़रा, हाँ नहीं हुई तो मैं तो बेवकूफ़ बना ना। मैंने अच्छा ठीक है, अच्छा आप सामने जब हम डिस्कशन करते हैं, टेबल टॉक करते हैं ना, तो उससे हम पूछते हैं, अच्छा तुम जो वो बेस जो मानता उस बेस से समझाने की कोशिश करते। तो मैंने कहा अच्छा भाई आप हिंदुइज्म मानते क्या? नहीं नहीं मैं नहीं मानता। अच्छा कोई रिलीजन मानते? कोई भी रिलीजन नहीं, कुछ भी नहीं मानता। अरे कुछ तो मानना चाहिए ना, कुछ माना तो बेस पे समझा सकते।
अच्छा आप लॉजिक मानते हैं? नहीं, मैं अकल को भी नहीं मानता, बहुत टेढ़ा दिख रहा था। साइंस मानते हैं? साइंस भी नहीं मानता मैं। स्टैटिस्टिक्स? नहीं। ह्यूमैनिटी? नहीं। अरे कुछ तो मानना, अच्छा कॉमन सेंस ये तो मानना पड़ता, नहीं बोलते तुम पागल आते हो। अरे कॉमन सेंस मानता हूँ मैं, कॉमन, अच्छा कॉमन माना भाई, कुछ तो माना ना। अच्छा एक कॉमन सेंस, एक कॉमन सवाल करता हूँ मैं आपसे कि मेरा एक अच्छा दोस्त है जिस पे मैं बहुत भरोसा करता हूँ, वो कह रहा है अरशद भाई ये जो पोड़ा है बिरयानी का, मुझे यकीन है ये तो अच्छा है, लेकिन इसके बारे में डाउट है कि अच्छा है कि नहीं है, कि जरा नहीं मालूम। तो अब मेरे लिए सेफ ऑप्शन कौन सा है, दोनों में कौन सा पोड़ा लेना चाहिए, राइट साइड का या लेफ्ट साइड का? तो कॉमन सेंस क्या है भाई, अरे सबका एग्जाम हो जाएगा भाई, तो राइट साइड का। तो उसने कहा नहीं नहीं राइट साइड का लेना चाहिए, क्योंकि आपका जिस पे आप भरोसा करते ना उसने कह दिया कि भाई ये सेफ ऑप्शन है मेरे लिए। तो इसी तरीके से मैं आप कह रहे हैं कि मैं सब चीजें मान लिया, मैं इस्लाम की सब चीजें मानता हूं, सब अच्छा है, लेकिन एक चीज में आके शक हो रहा, तो इतनी चीजों पे आपने भरोसा कर लिया, वो कह रहा है कि तुम्हारे लिए सेफ साइड ये है कि तुम ये मान लो कि इसके बाद एक लाइफ आने वाली है। अब अगर मान लो कि वाकई मर गया मैं, मरने के बाद उठ के देखा मैं, तुम जहां सोच रहे ना वैसा ही हुआ समझे, अगर फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट वैसा ही हुआ कि भाई वहां पर कोई खयामतिश नहीं है, कुछ भी नहीं है, चलो ऐसा हो गया फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट, तुम्हारी बात को लेकर चला मैं, वहां पर कुछ भी नहीं रहा समझो अगर इनके, तो बहुत से बहुत मेरा नुकसान क्या हुआ, बहुत से नुकसान, मैं उल्लू बना होता ही ना। लेकिन अगर खयामत कायम हो गई तो गया ना, पूरे क्रियाक्रम पूरे अल्लाह तला चकाते ना, अरे मुझे डर हो रहा, मैं ये सेफ साइड दिख रहा मेरे को, सेफ साइड है तो इधर आ जाओ ना, फिर सेफ साइड समझ के जा जाओ। उसने कहा नहीं मुझे थोड़ा टाइम दो, इंशाल्लाह मैं कलमा पढ़ लूंगा। बहरहाल उसका डाउट क्लियर हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। अब कोई याद नहीं, मेरा नहीं हुआ तो तुम्हारे को अलग डील करते, फिर उसका तो हो गया मसला। तो क़यामत के बारे में जितने सवाल हो सकते, पॉसिबिलिटी का एक क्वेश्चन आ सकता है आपको, पुनर्जन्म का एक क्वेश्चन आ सकता है, क्यों जरूरत है एक क्वेश्चन आ सकता है, क्या भाई इसका सेफ ऑप्शन क्या है, ये आ सकता है, और भी आ सकते हैं इंशाल्लाह, ये इंजस्ट है। तो क़यामत का चूंकि टॉपिक अहम था तो इस वजह से मैंने सोचा कि साथ में आपके दावती एतबार से सवाल भी हल होते रहना चाहिए, जरा सा रक्त तेज हो जाती सवाल के जवाब मालूम हो गए तो। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह फरमाए शार्प बन जाता आदमी का माइंड, बातिल को काटने के हाथ डालते रहना चाहिए, ठीक है, खाली ऐसा नरम मासूम बन के इस्लाम ये ऐसा नहीं, साथ में बातिल का काटने की भी हाथ डाल लेते तो उसमें तेज होता था दिमाग, ठीक है, तैयार है नहीं? अल्लाह ताला दावत करो बोले, जिदाल करो बोले, दो भी करो बोले, हाँ देखें फंस गया ना, अब आ रहा, इसीलिए पढ़ने आए शेख, इसीलिए पढ़ने आपके पास, सूरह नहल पढ़े तो मालूम होता इंशाल्लाह। सूरह नहल में उदो इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना वा जादिल, दो हुक्म, एक हुक्म है दो हुक्म है, वो दावत है नॉर्मल लोगों को, दावत टेढ़े लोगों को जिदाल, ठीक है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अब आइए सूरह फातिहा, सूरह बहुत अच्छे अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो आप लोग उम्मीद लगा के आए थे कि आप शायद शेख सूरह फातिहा शुरू करेंगे, सूरह बकरा, तो कुछ इनामों का सिलसिला शुरू किया जाए। तो सिस्टर्स, सवाल ये है कि सूरह तकासुर या सूरह असर, सूरह असर में चार बातें बताई गई हैं, कोई बहन हमारी बताए इंशाल्लाह, हाथ पहले उठाए उसमें से, फिर वहां पर जो कोई एक जिम्मेदार बना लीजिए, हमारे वाइफ है उधर मौजूद तो वो सेलेक्ट करेंगे, किसी एक को जवाब दीजिए। माशाल्लाह, इनाम दे दिया जाए बस। और एक सवाल, सूरह फलक में और सूरह नास में दुश्मन में किस में खारिजी दुश्मन है और किस में दाखिली दुश्मन? खारिजी मतलब एक्सटर्नल एनिमी, बाहर का फोर्स, एक्सटर्नल फोर्स, और इंटरनल फोर्स अंदर का दुश्मन। हाथ उठा रहे, डिसिप्लिन से आ रहे हैं ना, किताब वापस लेना। हाँ, सूरह फलक में कौन है एक्सटर्नल, क्या क्या है गिना सकते आप? अरब आयत पढ़ देना अरबी में, समझ में, मिन शर्री मा खलक और मिन शर्री गासिक, अरे अरबी में सुना रहे और क्या होना शेख, मिन शर्री मा खलक और मिन शर्री गासिक इज़ा वक़ब और मिन शर्री नफ़ाथात फ़िल उक़द और मिन शर्री हासिद इज़ा हसद।
और इंटरनल क्या है, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास। फिर दे दीजिए किताब। सूरह फातिहा, अब कुरान मजीद, यहां पर एक चीज समझना जरूरी है, ये जो टॉपिक है हदफ, अब आप देखे होंगे इस पर ना कोई किताब है इंडिया में, ना तेलुगु में, ना उर्दू में, ना अरबी में। ये कोसा टॉपिक ले लेके आ गए शेख, कहां से आया टॉपिक, कोसे आसमान से, जुपिटर से, मार्स से, कहां से आया टॉपिक है? अरब का उभरता हुआ टॉपिक है, अरब कंट्रीज में, मिस्र में और जो है सऊदी अरब में। शेख सालेह बिन अल उवैद मुस्तकिल किताब लिख दिए, शेख सालेह अल शेख अभी जो वजीर है, अभी जो मिनिस्टर है सऊदी अरब के इस्लामिक अफेयर्स के जो मिनिस्टर, उन्होंने इस पर माशाल्लाह एक किताब लिखी है, और बहुत सारे उलमाए कराम जो है इस पर माशाल्लाह से तवज्जो दे रहे हैं। इससे पहले इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, इब्ने कयम शुरू में है, 16 सफ़े हैं, मैं उस पर और डिटेल जाना नहीं चाहता हूँ। कोई अगर किसी को सवाल है कि भाई ये टॉपिक क्या है, तो उसके डिटेल पूरे उधर है। यानी कि मकसद होना, अल्लाह ताला कुछ कल, आप मिसाल तौर पर मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो आप समझने की कोशिश करते, अब्बा आपके खत भेजे, जबान कुछ और भी है, तो आप जाके बोलते भाई मेरे वालिद साहब कुछ भेजे हैं, कुछ काम की बात होंगी, मुझे जबान तो नहीं आ रही, तुम क्या जरा। कई ऐसे हमारे नौजवान के वालिद को उर्दू आती, बच्चों को उर्दू नहीं आती, अब्बा उर्दू में अगर खत लिख, उस जमाने में ईमेल करे अगर आज के जमाने में, या कोई पैगाम हो तो पढ़ते कि नहीं पढ़ते, किसी से पढ़ाते, क्योंकि आदमी जिसको तवज्जो होता उसको पढ़ने की कोशिश करता, लेकिन हम रब के कलाम को अजीब अजीब बहाने देकर नहीं पढ़ने की कोशिश करते, अल्लाह हिफाज़त फरमाए। तो इसलिए मकसद क्या है समझने की बहुत जरूरी, मकसद तो ये किताब, यह उभरता हुआ टॉपिक है अरब का, तो इस वजह से हमने खास तौर से यह टॉपिक लिया है। अब आइए शुरू में सूरह फातिहा, सूरह बकरा, सूरह आले इमरान, जो शुरुआत होती है अरब के पास इसकी बड़ी अहमियत है शुरुआत। अब अरब के लोग, अरब के पास आप लोग सुने होंगे कभी, अरब के लोग शायरी में आगे थे, पोएट्री में, अरबी पोएट, जिस जमाने में जैसा चैलेंज होता है, जैसे ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में मेडिसिन बहुत पीक पे था, तो अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को उस टाइप के मौजज़े दिए, हाथ लगाए तो वो अल्लाह के हुक्म से सामने वाला अच्छा हो जाता था। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जादूगरी पीक पर थी, तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को ऐसा जादू का तोड़ वाली लकड़ी के अंदर ऐसी सिफत अल्लाह ने दी, ताकत दी कि जादू का तोड़ था उसके अंदर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो अरब थे ना, वो लोग ज़बान के, लैंग्वेज के वो इतने माहिर थे, उस ज़माने के जो मौजदे हैं, क्या आज मूसा अलैहिस्सलाम की लकड़ी नज़र आती है आपको, क्या ईसा अलैहिस्सलाम का हाथ, क्या कौम समुद की ऊँटनी, कुछ भी नहीं। लेकिन क़ुरान मजीद आज भी आपके पास मौजूद है, एक ऐसा मौजदा है जो क़यामत तक बाकी रहेगा, ला तनक़ज़ी अजायबु, उसके अजायबात ख़त्म होने, उस वक्त तक रहेगा कुरान में जब तक कि अल्लाह ताला किताबों में से हरूफ आसमान में उड़ा ले, एक ऐसा वक्त आएगा जबकि किताब में जो कुरान के हरूफ रहेंगे आसमान में उड़ जाएंगे इंशाअल्लाह। क्या मतलब है, अल्लाह बेहतर जानता है उस वक्त का क्या टाइप में रहेगा, वल्लाहु आलम। तो ये जो मौजज़ा है, ये मौजज़ा सिर्फ उसी वक्त का नहीं है, हर जमाने का, उस जमाने में लिटरल यानी कि लिटरेसी को लेकर वहाँ चैलेंज था, तो उस जमाने में यानी कि जो लैंग्वेज होती है उसको टक्कर देते हुए कुरान मजीद में एक बयान, बयान यानी के प्रेजेंट वे ऑफ प्रेजेंटेशन, पैराया, इस अंदाज में गुफ्तगू, कुरान एक यानी जुमले एक एक चीज़ है, आप भी कहते हैं मैं, लेकिन मैं कहता हूँ कहने कहने में फ़र्क पड़ता, इसको कहते हैं पैराया, कहने का तालीफुल कलाम, जुमलों को जुड़ाना। एक हार है, एक सुनार ज़बरदस्त जुड़ा जाता, दूसरा आदमी जुड़ाया तो पसंद नहीं आता, जुड़ाने जुड़ाने में फ़र्क पड़ता, हीरे जुड़ाने जुड़ाने फ़र्क। तो अरब के जो लोग थे उसमें कई शायर थे, लेकिन उसमें सिर्फ सात मशहूर थे, कितने, सात, सात, उसको कहते हैं सबा मुअल्लकात, क्या था वो सबा मुअल्लक, मैं लटका हुआ, काबे पे ले जाके लटका दिए थे वो लोग, बोले ये इतना शानदार है, काम आदमी बात नहीं कर सकता, तो लिहाजा इसको काबे पे लटका दो, के काबे पे लटका देते थे वो लोग। यानी अरब के जो इस्लाम कुरान मजीद आने से पहले की मैं बात कर रहा हूँ, ऐसा ज़बरदस्त वो लोग अरबी कलाम में डूबे हुए थे, और वो लोग क्या है, जानवरों के हिसाब से अलग शायरी, गधा जैसा चलता उसके हिसाब से, घोड़ा जैसा चलता था, हुदी खानी उसके हिसाब से बहर आती थी, अगर बेकार बोल रहा सीधा, अच्छा करो, अच्छा गाओ, बोलते तुम्हारे अंदर रौख नहीं है क्या, बोलते रौख रौख, अच्छा रौख, जब सामने यहाँ हिंदुस्तान में ना सामने एक चराग रखते हैं, क्या पान डालते, उसके बाद अर्ज किया है, बोलते
एक स्टाइल है बहरहाल, वो एक उनका भी एक स्टाइल था। उनका स्टाइल क्या था? ऐसा आना उस शेर, क्या ना, इसको बोलते हुदीन। क्यों? ऊंट पे वो लोग सफर करते थे तो ऐसा था। देखो आदिम ना खाय लना इल्लम तरौहा तुसीरुन्ना मौइदुहा कदाउ दियारुम मिम्मन अलहसहास क़फ़रुन तुअफ़िहा रवामिसु वस्समाउ। कैसा? अफ़ज़ातुल असाबिरि फल जिवाउ इला दरा मंज़िलुहा खला। हंस रहे हो? फिर उसके बाद अब ये शायरों का बादशाह कौन है? इमरुल क़ैस। इमरुल क़ैस उसने क्या कहा? उसके शेर, उसके भी पूरे अशार तकरीबन 1000 अशार में याद कर लिया था। तो जब भी कोई उस्ताद कोई कुरान की आयत पढ़ते थे तो मैं शेर पेश करता था। क्यों? क्योंकि बाद लोग क्या बोलते हैं, कुरान में इसकी जो अरबी है ना वो करप्टेड अरबी है। नहीं, साबित करना है कि उस जमाने में जो जाहिलियत के लोग जो अरबी इस्तेमाल करते थे वो वर्ड कुरान मजीद में है, और वही उस अरबी जुमलों से अल्लाह ताला ने उनके ऊपर इत्माम हुज्जत किया और कहा मौजज़ा है, तुम ऐसा ला नहीं सकते। अलिफ लाम मीम, तुम्हारी अरबी भी अलिफ लाम मीम से मिलती है और हमारी अरबी भी अलिफ लाम मीम से, लेकिन डॉक्टर डॉक्टर में फर्क होता है। हामीम, तुम्हारी अरबी भी हामीम है तुम्हारे, लेकिन हमारे अरबी में भी हामीम है, लेकिन अरबी अरबी में फर्क। यासीन, ताहा, काफ, हा, या, ऐंसा, ये सब अल्फाबेट तुम्हारे अरबी में भी है, हराम कुरान के अरबी में भी है, लेकिन अरबी अरबी में फर्क होता है। कैसा दिया? तब उसके अंदर अरब वो कहता है फानब की मिन ज़िक्रा हबीबी व मंज़िली बिसक़्तिल व बैन दख़ूलि फ़हुमली फ़तूज़िहा फ़ल्मिक़राति लम युग़फ़र इस्मुहा लिमा नसजतहा मिन जनूबी व शमअली ترابر الارام في عرصتها وقيعانها كانه حب فلفل। يا امرؤ القيس کے اشعار ہیں، امرؤ القيس کے اشعار ہیں۔ اس میں بہت سے بہت کیا سبق ملا بولے تو، ایک اونٹنی تھی کہتے ہیں، وہاں سے گئی تو اس کی غلاظت تھی کہتے ہیں، وہ غلاظت کا بس کھینچ رہا ہوا، وہ ایسی ہے، اب پورا عربہ کیسی ہے، وہ ایسا گرے ہوا ایسا تھی और ऐसा ठहर गई। तो उसके लिए अरबी के जो वर्ड, वाह वाह, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ये ऊंटनी को पालने वाला। तो शुरुआत जो देखिए आप, अब और एक आरा शायर वो कह रहा है लिखौलत अतलालुम बि बुरकाति सहमदी तलुहु कबाकिल वशी फी जाहिर यदी। वो तो क्या हुआ बोल तो, मेरे महबूबा के खंडरात ऐसे हो गए जैसा कि मेहंदी लगाने के बाद फिर मेहंदी चले जाता आखिरी आखिरी में थोड़े धब्बे धब्बे रहते ना, वैसे मेरे खंडरात है। महबूबा बोली मेरी हिंदी में हुआ क्या ले मेरा? लेकिन अब उसको नहीं, किसी और को पसंद आ गया। आगे एक को पसंद आए तो किसी और को पसंद नहीं आते, किसी और को पसंद आए तो। अब कुरान मजीद नाजिल हुआ बात, ये सात जो मौलखा थे ना, वो मौलखा में से एक शायर क्या किया, उसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद। उससे पूछा अरे तुम तो जवाब देने का था, कलमा पढ़ रहे। बोले ये अरबी अलग है और ये अरबी अलग। लोग बोले ठीक है आपके पुराने अशार तो पढ़िए। तो उन्होंने कहा अबादल कुरान, क्या कुरान के बाद भी शायरी में मजा रह गया क्या? वो साथ में से टक्कर नहीं, टक्कर और टक्कर देने वाले लोग कलमा पढ़ लिए। मुसलमा कज़्ज़ाब गुस्से में, उसने कहा अरे वो लोग कलमा पढ़े तो क्या हुआ, मैं भी बाकी था आठवां। तो मुसैलमा कज़्ज़ाब क्या, मेरे पास भी अरबी अशार है, मैं जवाब देता हूं बोलकर सूरह फील का जवाब निकाला। उस सब क्या निकाला, अलफील मलफील वमा अदराक मलफील लहू ज़म्बुन तवील लहू ज़म्बुन वबील व खुरतूम लहू ज़म्बुन वबील व खुरतूम तवील। क्या है भाई इसके अंदर माना, क्या डेप्थ है तुम्हारे कलाम में डेप्थ। हाथी रे हाथी तू कितना सुंदर हाथी, तेरी लंबी दुम बालों वाली और तेरी लंबी सुंड। लोग बोले नहीं मालूम था क्या ऐसा क्या बता। वो औरता बोले तुम जाके अगर ये सुनाए ना खबीले की इज्जत गिरती, तुम्हार को यहां से मार के भगाते, ये जाके तुम टक्कर में नहीं पेश करना। औरता बोल रहे क्योंकि उस जमाने के औरता भी अरबी में बहुत मारते हो। बोले ये कलाम तो नहीं देना, ये इसमें कोई नया इंफॉर्मेशन है, किसको नहीं मालूम सुंड छोटी रहती बड़ी रहती, बाल बाल रहते कोई। तो उसके बाद
उसने कहा नहीं नहीं मैं मेंढक को ऐसा पेश करूंगा कि लोग मेंढक को चाहने लगे। तो उसने कहा अविब्दा मद्यब्दा वमा अदरा का मद्यब्दा नक्की कमा तो नक्की टर्टर रे टर्टर, तेरी कैसी टर्टर आवाज, तू जो टर्टर करती है। हाँ अरे आवाज पे कांटे आ रहे, औरता बोले ये कहा जाके अलम तारा कैफा पाला। सूरे फील में एक पूरे वाक्य का एक बैकग्राउंड है, उसके अंदर एक इंफॉर्मेशन है, उसके अंदर है दुनिया के जितने तकबर और सुरमा अगर आ जाएंगे तो उनका हाल ये होने वाला है अगर अल्लाह से टक्कर लेंगे। ये मतलब इसके पीछे एक सबक है, उसमें क्या है कुछ भी नहीं। तो बहरहाल शुरुआत दुनिया की देख लीजिए आप, दुनिया के जितने अशार है उसके शुरुआत में कोई दम नहीं है, लेकिन सूरह फातिहा में शुरुआत इस्लाम कुरान मजीद की शुरुआत हो रही है। औज़ु बिल्लाह الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. पहले ही आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे पुराना न्यूटन इमराउल खैस और नया इमराउल खैस न्यूटन, दोनों भी वही गलती करे। देख लीजिए न्यूटन भी क्या है मखलूकात में उलझ गया, इमराउल खैस भी किस पे उलझ गया क्रिएशन में। इमराउल खैस घोड़ा ऐसा है, महबूबा ऐसी है, खंडरा ऐसे है, लेकिन वो महबूबा को पैदा करने वाला, वो खंडरों को पैदा करने वाला, वो घोड़ों को पैदा करने वाला, वो घोड़े के बारीक वस्फ उनको पैदा करने वाले तक नहीं पहुंच सका। पुराना न्यूटन है और आज का न्यूटन भी वही है, फर्क नहीं आया। वो गिरते हुए सेब से ना दिखने वाली ग्रेविटी तक पहुंच गया, गिरते हुए सेब से ना दिखने वाली ग्रेविटी तक मनवा दिया, माना नहीं बल्कि मनवा दिया, लेकिन वो सेब गिराने वाले तक नहीं पहुंच सका। अल्लाह ताला पहले ही फरमा दे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये सेबों को ये जानवरों को सबको पालने वाले की तरफ क्यों नहीं आते, तुम्हारे आंखें बंद क्यों हो चुकी। ये किताब फितरत है और जो भी अशार है वो फितरत हर एक को पसंद आ सकते नहीं भी आ सकते, लेकिन कुरान क्या है फितरत की मांग है, ये हर एक को आना ही आना है इंशाल्लाह। तो सूरह फातिहा, सूरह फातिहा, सूरह बकरा, सूरह आले इमरान, सूरह निसा, सूरह मायदा, ये पांच को अगर आप सामने रखकर सोचेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि ये एक ग्रुप है। आप माने पर गौर करें, इस पर ऐसा लगे ग्रुप है। कैसे? सूरह फातिहा के अंदर अगर आप देखेंगे क्या है इसमें गैरिल, कोई बात कर रहा हूं, गैर मगदूबी अलैहिम वलद्दाललीन, क्या कह रहे हैं, ए अल्लाह तो हमको उन लोगों के रास्ते पर मत चला जिन पर तेरा गजब नादिल हुआ। फॉर एग्जाम्पल कौन है कुरान मजीद के मुताबिक, हो एक एग्जाम्पल यहूदी, दुनिया में ऐसे सारे लोग आ सकते हैं जो इस टाइप के काम करेंगे क़यामत तक, और वलद्दाललीन जो गुमराह हो गए। फॉर एग्जाम्पल दुनिया कुरान मजीद में सूरह मायदा में गुमराह यही वर्ड किसके लिए इस्तेमाल किया गया, नसारा के लिए। वर्ड किसके लिए इस्तेमाल किया गया दूसरी जगह पर, यहूदियों के लिए। तो उलमाए इकराम ने कहा वहां से इसका मतलब समझ में आ रहा, एक आयत दूसरी आयत को क्या करती है तशरी करती है। तो सूरह फातिहा के अंदर मगजूब का जिक्र आया, सूरह फातिहा के अंदर वालिन का जिक्र आया, तो ये मगजूब होते कौन है, तो पूरे सूरह बकरा के अंदर यहूदियों का जिक्र है, सूरह आले इमरान के अंदर पूरे क्रिश्चियनिटी का जिक्र है। अगर कोई यहूदियों के बारे में कोई दावती काम करना चाह रहे तो उसको सूरह बकरा अच्छा पढ़ लेना चाहिए। अगर कोई क्रिश्चियनिटी के मुताबिक के लिए काम कर रहा है कि मैं जाकर उनको समझाए तो सूरह आले इमरान को अच्छा गौर से पढ़ना चाहिए। सूरह बकरा के अंदर टॉपिक महवर क्या है पूरा, सूरह बकरा के अंदर आपको मिलेगा यहूदियों का जिक्र ज्यादा मिलेगा, और सूरह आले इमरान के अंदर क्रिश्चियंस का जिक्र ज्यादा मिलेगा। सूरह निसा के अंदर अगेन ज्यादा जिक्र यहूदियों का मिलेगा, सूरह मायदा के अंदर फिर अगेन ज्यादा जिक्र किसका मिलेगा आपको, ईसाइयों का मिलेगा। ये पांच सूरों का आपस में कैसा ग्रुप जिस क्या है इसका। सूरह बकरा, सूरह बकरा में अगर आप सूरह फातिहा और सूरह सूरह फातिहा में इसको क्या, सूरह फातिहा को उम्मुल कुरान कहते हैं, क्या कहते हैं, कुरान मजीद की
माँ। इब्ने माजा की रिवायत के मुताबिक हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि पूरे आसमान से जितनी किताबें नाजिल हुई उसका पूरा खुलासा क्या है, कुरान मजीद में। कुरान मजीद का खुलासा भी खास तौर से किस में है, मुफस्सल। मुफस्सल कहाँ से कहाँ तक है, मुफस्सल। हाँ खवातीन, मुफस्सल कहाँ से कहाँ तक है, आप लोग बोले किताब वापस लें। खवातीन, खवातीन बोले सूरह काफ से लेकर, हाँ दे दीजिए उधर बुक। तो मुफस्सल, तो पूरा जो कुरान मजीद का लुब्बे लुबाब क्या है, तौहीद रिसालत आखरत। और ये मुफस्सल का पूरा टॉपिक क्या है, तौहीद रिसालत आखरत। और ये फिर इसका खुलासा पूरे सूरह फातिहा में। तो इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने इसको समझाने के लिए एक मोटी किताब लिखी सूरह फातिहा। और इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं कि कुरान मजीद के कितने टॉपिक्स हैं, कुल मिलाकर चार। पहला टॉपिक है कुरान मजीद का, अगर आप गौर करके देखेंगे तो अकीदा, इबादत, तर्ज जिंदगी यानी वे ऑफ लाइफ, और साबिका उम्मतों के किस्से। ये चार टॉपिक है, अकीदा, इबादत। अकीदे का जिक्र कहां रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमान अल्लाह के बारे में अकीदा, मालिक यौमिद्दीन कयामत के बारे में अकीदा, मालिक यौमिद्दीन। उसके बाद इबादत का जिक्र कहां रहा है, इय्याका नाबुदु, वे ऑफ लाइफ, इहदिनस कोसा सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लदीना कोसा वे ऑफ लाइफ, चाहे नबी और सहाबा का तरीका, वे ऑफ लाइफ किसका तरीका नहीं चलना चाहिए, सिरातल गैरिल मग़ज़ूबी, यहूदियों का रास्ता नहीं, ईसाओं का रास्ता नहीं, भटके लोगों का रास्ता नहीं, बल्कि हमको सिरातल लदीना अनमता। तो सूरह फातिहा में कितने टॉपिक्स है, अकीदा, इबादत, तर्ज जिंदगी, उर्दू भी सीख लीजिए मेरे साथ, तर्ज वे ऑफ लाइफ, इंग्लिश में बोल सकता हूं मैं, उसके लिए तो जा आप लोग के खातिर एमबीए करा, लेकिन उर्दू भी सीख लेते रहिए आप लोग, वे ऑफ लाइफ, और हिस्टोरिकल रिकॉर्ड जितने भी है, यानी गैर कौन है महजूब, कौन है दौलिन, कौन है वो सिरात अल्लज़ीन अनअमता अलैहिम, पूरे माजी के किस्सों की तरफ आपका दहन जाएगा। तो यह है सूरह फातिहा। सूरह फातिहा के अंदर ऐसे पॉइंट्स है पांच, जो सवाल थे, मैं कौन हूं, मैं कहां से आया हूं, मुझे मरने के बाद कहां जाना है, मुझे यहां पर करना क्या है, किस तरीके से, ये पांच सवालों के जो जवाब है आपको सूरह फातिहा मिलेंगे। चलिए आइए देखते हल करें। मैं कौन हूं, मैं अब्दुल्ला हूं, इय्याका नाबुदु इय्याका नस्तईन, मुझे किसने पैदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम, मरने के बाद मुझे कहां जाना है, मालिक, अरे वाह, जवाब के बजाय अरबी में बोल रहे, शेखा हो गया आप लोग, उर्दू में बोल रहे इसने आप लोग, ये सूरह याद है, ऐसा रहता हूं बाद में याद रहता खामोश रहते, अरे बोलो बोलते भी नहीं निकलता, खैर पे बात। फिर उसके बाद मुझे इस दुनिया में कैसे चलना है, कैसे नहीं चलना है, पांच मशहूर सवाल जो हम गैर मुस्लिमों से करते हैं ना, वो इसमें सूरह फातिहा उम्मन है, वाक है उम्मन, हर चीज आप कुछ भी सवाल करिए, मैं सूरह फातिहा जवाब देने की कोशिश करता हूं, करिए करिए, कुछ भी सवाल करिए, कुछ भी करो भाई, डायनासोर कहां मिलता है, सब कुछ भी पूछो, कुछ भी करिए, कोशिश करो, ट्राई, मैं ट्राई, आई एम ट्राइंग, है उसमें, मेरे अंदर है, मैं चेक कर लेना चाह रहा हूं, उसमें तो है, मैं अगर जवाब नहीं दिया का मतलब सूरह फातिहा में नहीं है, सूरह फातिहा में पूरे दुनिया का इल्म है, मैं ट्राई कर रहा हूं, मेरे अंदर है क्या देख ले रहा हूं, कयामत का बात ही, इहदिन सिरात अल मुस्तकीम सिरात अल, ये सिरात अल मुस्तकीम का सवाल नहीं है, जवाब दे दिया सिरात अल लज़ीन अनअमता अलैहिम, तो सिरात अल मुस्तकीम पे चलना है तो ऐसे सवालात माशाल्लाह दे दिया जवाब, ये सोच के रखा था मैं ऐसा सिरात अल मुस्तकीम से पूरे जवाब दूंगा बोल के इंशाल्लाह। तो अब गैर मुस्लिम जब आप फील्ड में जाते हैं, जब आप फील्ड में जाते हैं तो आप खास तौर से, अब आइए सूरह बकरा के अंदर, सूरह बकरा के अंदर जो जिस्ट अगर आप गौर करके देखें, एक होता है इस्लाम, दो तरह के आपको इस्लाम मिलेंगे, एक है मुनज्जल इस्लाम, दूसरा है मुबद्दल इस्लाम। मुनज्जल माने रिवील्ड, जो नबी और साहबा के, तो मुबद्दल माने लोग जो चेंज कर ली, उन्होंने बोले, इन्हों बोले, वो आलिम बोले, ये आलिम बोले, आखिर में चेंज हो गया। मुबद्दल इस्लाम होना या मुनज्जल,
نبی اور صحابہ کے زمانے کا. تو سورہ بقرہ میں کیا معلوم, منزل اسلام کو لے کر چلنے والے کون تھے؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام, ابراہیم علیہ السلام, یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام, اور مبدل اسلام کو بنی اسرائیل کے لوگ. اے بنی اسرائیل, یا بنی اسرائیل, تم نے ایسا کیوں کر دیا, کیوں بدل دیا, وہ کیوں چینج کر دیا, چل رہا نا پورا. تو پورا مبدل اسلام, منزل اسلام کو لے کر چلنے والے کامیاب, مبدل اسلام کو لے کر چلنے والے ناکام. تو سورہ بقرہ کا شروع کا حصہ تاریخ پر ہے, کون کام کامیاب اور کون ناکام. سورہ بقرہ کا آدھا جو نصف ہے اس کے اندر کیا ہے, وہ کامیاب ہونے کے لیے کیا کیا احکامات, کیا عقیدہ, ایمانیات. سورہ بقرہ آیت نمبر 177 میں پورے ایمانیات, یہ عقیدہ ہونا چاہیے تمہارا, اور اس کے بعد پورے احکامات, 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 روزہ, زکات, حج. اسی لیے صحابہ کے زمانے میں اگر کسی کو سورہ بقرہ اچھا سمجھ میں آتی تو کہتے اس کو امیر بنا دو اس کے قوم کا, کہ سورہ بقرہ اگر کوئی سمجھ گیا اس ایڈمنسٹریشن سنبھالنے کے قابل ہے. اگر آپ کسی کو عہدہ دیتے ہیں تو اس سے پوچھے سورہ بقرہ پڑھے نہیں پڑھے, نہیں پڑھے تو آپ اس کو ایڈمنسٹریشن مت دے, ورنہ وہ اسلام کے طریقے پہ, وہ مبدل طریقے چلا دیں گا, کہ تو بھی نہیں منزل طریقے چلانے والے کو دیجیے. آپ سورہ فاتحہ میں کس کا تعارف ہے؟ اللہ کا تعارف ہے. سورہ بقرہ میں ڈیفنس ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہودی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو نہیں مانتے تھے نا, کیوں نہیں مان رہے یہودی, کیوں نہیں, یہودی اور عیسائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے, اللہ کو مانتے لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور کو نہیں مانتے. تو سورہ بقرہ کے اندر ڈیفنس ہے پورا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہودی جو سوالات کر رہے تھے پورے دیکھ لیجیے آپ. سورہ آل عمران کے اندر آپ دیکھیں عیسائی جتنے بھی سوالات کر رہے تھے اس کے پورے جوابات. تو سورہ بقرہ میں کیا ہے اس کا جس کیا ہے, منزل اسلام, مبدل اسلام. اور سورہ آل عمران کا جس کیا ہے, شبہات اور شہوت کے خلاف اپنے آپ کو ثابت قدم رکھنا. سورہ آل عمران کا شبہات یعنی ڈاؤٹس, شبہات مانے ڈاؤٹ, شہوات مانے گندے خیالات, گندے خیالوں سے بچانا, گندے افکار سے بھی بچانا. شبہات اور شہوات, ہو سکتا شام میں سوال آ جائے واللہ عالم, تو شبہات اور شہوات سے اپنے آپ کو بچانا. تو اگر نجران کا قافلہ آیا آ کر ڈاؤٹ ڈالنے کی کوشش کرا, سورہ آل عمران میں اس کا ذکر. جنگ احد میں کیا ہوا, مت ہٹو بولے تھے لیکن تھوڑا سا خیال میں آ گیا, اپنے خیالات میں آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں, تو پھر اس کو ریپیئر کیا گیا, اس کو کریکشن کیا گیا. یعنی کبھی آدمی خیالات میں آ کر راستہ چھوڑتا ہے, کبھی شبہات میں آ کر. تو نجران کا واقعہ بتایا گیا اور جنگ احد کا واقعہ ہے سورہ آل عمران کے اندر. اور سورہ آل عمران میں کس کا ذکر ہے, مریم علیہ السلام کا ذکر ہے. سورہ آل عمران کے اندر مریم علیہ السلام کی امی کا ذکر ہے. یعنی مطلب کہ یہ لوگ ثابت قدم تھے, ان کے پر تہمتیں پڑی تو یہ لوگ ہلنے والے نہیں تھے, تو ثابت قدم تھے کہ نہیں تھے ثابت. اس کے اندر کیا ہے, مریم علیہ السلام کی امی نے نیت کی کہ میرے کو بیٹا ہوا تو تیرے راہ میں وقف کر دوں گی, لیکن بیٹا نہیں ہوا, لیکن نیت اتنی اچھی تھی اس بیٹی سے پھر عیسیٰ علیہ السلام نکل گئے. واہ, نیت کبھی بیکار جاتی کیا؟ تو اچھی نیت کر لینے میں ہی سمجھداری ہے. کیا تمکین تو خیر سمجھدار تھا, اچھی نیت کر لینے میں ہی, تو نیت کر لیجیے اچھی انشاءاللہ کہ لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے انشاءاللہ. سورہ آل عمران. سورہ نساء رحمت والی سورت, کس کو ہوتے, کمزوروں پر رحمت. سورہ نساء میں کیا ہے, عدل, انصاف. خاص طور سے یورپ میں, اگر صرف سورہ نساء کا ترجمہ یورپ میں ترجمہ کر کے پھیلا دے آج بھی کئی لوگ انشاءاللہ اسلام قبول کر لیں گے. بروکن فیملی سسٹم, پورا یورپ امریکہ آج کس سے پریشان ہے, بروکن فیملی سسٹم. فیملی جو سسٹم تباہ ہو چکا ہے, اس سے ڈپریشن میں چلے گئے, پورا پریشان ہے. کتاب آئی ہے, نئی کتاب آئی ہے, ڈیتھ آف ویسٹ, یعنی بہت جلد یورپ تباہ ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا, کیونکہ اتنا زنا ہو چکا, اتنے اسٹیٹسٹک ہو گئے, اتنے ایڈس ہو گئے, اتنے لوگ شراب پی رہے ہیں, تباہ ہو جا رہی ہے اس کی نسل. 50 سال پہلے یورپ کی جو پاپولیشن تھا, آج 50 سال کے بعد بھی پاپولیشن اتنا ہی ہے, اور مسلمانوں کا پاپولیشن 3 گنا آگے بڑھ گیا, کیونکہ 2-2 شادیاں ماشاء اللہ, 3-3 شادیاں, ارے ارے ماشاء اللہ, مندی وندی سب الحمد للہ, اللہ کا شکر ہے اتنے ہونے کے باوجود بھی الحمد للہ اللہ کا. لیکن اس سے سب سے بڑی چیز کیا ہے بولے تو, اسلام ہم کو بچا لیا کئی برائیوں سے. فری میں ہمارے کو اچھی صحت مل گئی, فری میں ہم کو ایک اچھا نظام مل گیا. جو وہ نظام کی تلاش میں ہیں وہ تباہی کی طرف ان کو لے کر جا رہا, اللہ ہم کو ذریعہ بنا دے. سورہ نساء میں آپ دیکھیے اس میں محرموں کا ذکر, سورہ نساء میں آپ دیکھیے پردے کا ذکر ہے, سورہ نساء کے اندر عورتوں کے خاص طور سے النساء مانے. پورے بائبل کے اندر ویمن پہ کوئی سورہ ہے؟ ویمن چھوڑیے بھائی, سورہ مریم کے نام پہ نہیں ہے.
औरत बोल के जिक्र है बाइबल में, मरियम अल्लाह ताला ने इज्जत दी। तो औरतों को यानी कि औरतों के हुकूक, औरतों के भी कुछ राइट्स होते क्या बोलकर यूएन के बाद गुफ्तगू 1945 से पहले औरत के भी कुछ राइट्स रहते इस बारे में पुरानी किताबों में जिक्र नहीं, सिर्फ कुरान मजीद में जिक्र है। पुरानी सूरह निसा सूरह मायदा के अंदर अल्लाह सुबहान व तआला बता रहे हैं कि देखो सूरह सूरह मायदा में अगर आप गौर करें, या अय्युहल लदीना आमनू औफू बिल उकूद, यानी ये बताया जा रहा है कि देखो ये जो यहूदी थे, ये जो ईसाई थे, ये सारे के सारे लोग ए उम्मत मोहम्मद ए मुसलमानों, अब इनको हटाकर किबला जैसा चेंज हो रहा है, मतलब क्या निकला, किबला चेंज होने का मतलब अब नो मोर, अब यहूदियों की सरदारी खत्म, अब नबियों का सिलसिला बनी इसहाक में से नहीं आएगा, अब नबी कहां से आएंगे बनी, ये चेंज होना इस बात की अलामत है कि अब बनी इसहाक को रिप्लेस करके किसको लाया जा रहा, बनी इस्माइल को, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम, अब इनको यहां नबुवत है, अब क़यामत तक इनकी नबुवत चलने वाली है। तो लिहाजा तुम ए ईमान वालों, तुम अहद व पैमान में अच्छा हो जाओ, तुम जरा एलिजिबल बन जाओ, तुमको एलिजिबल बनना है तो सूरह मायदा। इसीलिए एक सहाबी कहते हैं, मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, मर्दों को सूरह मायदा पढ़ाओ और औरतों को सूरह निसा पढ़ो। क्या पढ़ो? मर्दों को अगर अच्छा बनाना है बाहर तो सूरह मायदा किसको पढ़ाओ, मर्दों को पढ़ा लो, सूरह नूर, सूरह अहजाब, सूरह निसा, ये तीन सूरतें खास तौर से हर औरत को पढ़ना चाहिए अगर वो एक अच्छी बाखलाक और बाकिरदार और एक बेहतरीन खातून बनना चाह रहे। तो हर औरत को चाहिए कि सूरह अहजाब पढ़े, सूरह निसा पढ़े, सूरह नूर पढ़े, मतलब मर्द भी पढ़ सकते ताकि आप अपनी बहनों को पढ़ाए। हम लोग ने पढ़ना क्या, पढ़िए, ज्यादा तवज्जो दी जा रही है उनके ऊपर, खासतौर उनको समझना चाहिए। मर्दों के लिए सूरह, इसके अंदर अहद पैमान है, सूरह मायदा के अंदर खासतौर से पांच चीजों की हिफाजत होती है। इस्लाम में कितने चीजों की हिफाजत है, इस्लाम को फॉलो करें तो बाई डिफॉल्ट आपको पांच चीजें मिल जाती जिसके और पूरी दुनिया घूम रही। अकल की हिफाजत, शराब मत पियो, वरना क्या था, अकल इसका सेंट्रल पॉइंट खत्म हुआ था सोचने का, भैंस और बकरी में फर्क खत्म हुआ था, नतीजे में बहुत सारे प्रॉब्लम हुआ। और हमारा अकल, अकल को ढांप देना, नफ्स की हिफाजत सूरह मायदा में है, सूरह मायदा नंबर 5 आयत नंबर 32, एक मासूम को मारना पूरे इंसानों को मारने का गुनाह ली, एक मासूम को बचाना पूरे इंसानों को बचाने का सवाब मिलेगा। तो जान की हिफाजत, अकल की हिफाजत, माल की हिफाजत, वस्सारिकु वस्सारिकतु फक़्तौ अयदीहुमा, चोरी करे तो हाथ काट दिया जाए। और इज्जत की हिफाजत, इन्हें बता रहे हैं कि तुम अहले किताब में भी शादी करना है तो अहले किताब में उन औरतों से करो जो के पाक दामन हो, पाक दामन रहना यानी कि इज्जत, क्योंकि अगर वो औरत गलत ताल्लुकात वाली होगी तो बाद में आपके नसब का प्रॉब्लम हो सकता। तो नसब की हिफाजत, इज्जत की हिफाजत, तोहमतों से बचाने की हिफाजत, दीन की हिफाजत, पांचवा क्या है, दीन की रिलीजन, पहला क्या है माल अकल, फिर हो गया जान इज्जत और माल की हिफाजत, और पांचवा है दीन की हिफाजत। क्या है सूरह मायदा के अंदर कह रहे हैं, अगर तुम में से कोई मुर्तद होता है तो हो जाए, अल्लाह को तुम्हारी कुछ लेने, अल्लाह एक ऐसी कौम को लाएगा, अल्लाह उनको चाहेगा और वो अल्लाह को चाहेंगे। मतलब क्या है, मुर्तद होने वाला अल्लाह को नुकसान नहीं पहुंचाने वाला, पहले बता दिया गया तुम डराओ मत, इस्लाम में मुसलमान होकर एहसान जताने की जरूरत नहीं, यानी सीधा सीधा क्लैरिटी दे दी गई, इस्लाम पर रहना ही तुम्हारे लिए भलाई है। सूरह मायदा, ये पूरे सूरत मदनी है, मदीने में जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तैयबा गए तो हुकूमत थी, इख्तदार था, तो एक जुडिशियल एक निज़ाम की जरूरत थी, एक सिस्टम की जरूरत थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह सूरह मायदा, सूरह बकरा, सूरह आले इमरान, सूरह निसा, सूरह मायदा, ये सारे मदनी सूरतें, सूरह अनाम और सूरह आराफ मक्की सूरतें। मक्के के अंदर क्या टॉपिक है, आखिरत। तो सूरह अनाम, सूरह ये चार सूरतों में यहूदी और ईसाई है, सूरह अनाम और सूरह आराफ ये दो सूरतों में टॉपिक किसका है, कुफ्फार-ए-कुरैश। सूरह अनाम में कुफ्फार-ए-कुरैश के सवालों के जवाब आते हैं। अगर कोई आदमी, कोई भी एक बुत परस्त दुनिया में उसकी जो साइकोलॉजी होती है उसके हिसाब से वो क्या सवालत ला सकता है, वो सवालत के जवाब जानना चाहता है तो क्या पढ़े, सूरह अनाम पढ़े। सूरह आराफ में वार्निंग स्टाइल है, अगर तुम नहीं मानोगे तो तुम्हारे साथ ये होगा। सूरह आराफ, आराफ माने क्या है,
جنت اور جہنم کے درمیان. ایک واقعہ ہے, دیکھیں سورہ ہندوستان میں 125 کروڑ کی آبادی, اس میں سے لگ بھگ 1 بلین جو ہے یہاں پر ہندوس پائے جاتے ہیں. سات پورے دنیا کی آبادی کتنی ہے؟ 7 بلین. 7 بلین میں سے 1 بلین ماشاءاللہ انڈیا میں ہے, باقی کے 6 بلین پوری دنیا میں فل مالدار ہے اپن. تو یہ پورے 1 کروڑ کی جو 1 بلین یعنی کتنے 100 کروڑ, 1 بلین 100 کروڑ کی جو آبادی, ان کی سائیکالوجی کیا ہے؟ خالی آیت الکرسی سے سائیکالوجی توڑ دے سکتے ہیں انشاءاللہ. ایک نقطہ انشاءاللہ, تو جے پور میں جب میں گیا تھا دعوتی دورے پر, تو وہاں ایک پارک میں جو ہے ہمارے پورے ساتھیوں کے ہم اسپیچز سن رہے تھے. تو اسپیچز جب ہم پارک میں کہتا, پارک میں ہمارے ساتھیوں کو اسپیچ کرنے لگاتے, 4-5 لوگ سننے والے بھی اپنے رہتے, آہستہ سے پورے نان مسلم آ کے. تو آسان طریقہ جا کے بلانا نہیں, خود بخود اگر آنا ہے تو پارک میں جا کے 2 لوگ ایک بیان کرنا, باقی کے 10-12 لوگ ایسا ہی بیٹھ کے اس کو غور سے دیکھنا, دیکھتے سب جن انڈیا کی چھوڑا ادھر وہ بیٹھ سکتے. ہاں بیٹھ, آئی آئی کسٹمرز کے اسی کے لیے تو کمپنی کھولے, تو ایسا بٹھا دینا. تو پھر میں کیا کرا تھا ادھر, وہاں پر ایک ٹیبل پارک میں رہتا بنا ہوا, وہاں پر بیٹھا ہوا. ایک ہندو صاحب آ کے بازو بیٹھ گئے, میں نے بیٹھے بیٹھے کیا چل رہا ہے, ہوتے ہوتے ٹاپک میں. تو میں بولا آپ کا تعارف کیا ہے؟ میں ہندو. اچھا پڑھے لکھے ہیں کیا؟ ہاں زبردست پنڈت گھرانے کا ہوں میں, خوب ریلیجن کیا رہے, خوب مانا تو مزہ آتا, پڑھے لکھے رہے تو اور ذرا مزہ آتا گفتگو کرنے میں. اچھا دنیا میں کچھ پڑھے ہوئے, میں میرا کورٹ کچہری سے تعلق ہے, اس کا مطلب دنیا بھی اچھا ہے, یہ بھی دماغ چل رہا ہے ریلیجن, اب تو اور مزہ آئے گا بات کرنے میں. تو میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے چلے پوچھو, آپ کو بھی پوچھنا ہے میرے ریلیجن کا, کچھ بھی پوچھنا ہے تو تم پوچھو. میں نے کہا ٹھیک ہے, مجھے ایک سوال ہے. آپ کے کوئی کہتے کہ بھائی ایک خدا ہے, کچھ لوگ کہتے کہ بھائی 3 خدا ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 33 کروڑ خدا ہے, رائٹ؟ آپ کے 33 کروڑ خدا میں سے ایک خدا لاؤ, ایک خدا, اس کے 10 ایسے پوائنٹ بتاؤ, اس میں 10 ایسے کوالٹی بتاؤ, پھر ویسے 10 کوالٹی کسی میں بھی نہ رہنا, بتاؤ. تو اس آدمی نے بہت دیر سوچنے کے بعد کہا 10 پوائنٹ کہاں سے لاؤں, میں نہ لا سکتا, مشکل ہے. تو اس نے اچھا تم لاؤ, جب سے تم بول رہے تھے نا تمہارے خدا کے 10 پوائنٹ تم لاؤ. میں نے کہا سمپل, بہت آسان ہے, اللہ لا الہ الا ہو, اللہ نہیں ہے کوئی سچا معبود اسی کے. کیوں بھائی؟ کیونکہ اس کے 10 پوائنٹ ہیں, 10 ایسے کہ اس کے علاوہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا. الحیو القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنی یعلم ما بین ایدیہم و ما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم. میں نے کہا اس میں 10 پوائنٹ ہے, کیا ہے اس کے اندر؟ تو میں نے کہا اس میں پہلا ورڈ ہے الحیو, یعنی جس کو ہم خدا کہتے ہیں اس کی صفت یہ ہونی چاہیے کہ وہ زندہ رہنا, اگر زندہ نہیں ہے تو پھر خدا نہیں ہو سکتا. صاحب 90% غائب ہو گئے, پورے مرے ہوئے یہاں سے وہاں تک, یہاں سے وہاں تک پورے مرے ہوئے چھے. خدا بولے تو ظاہر بات, اب نوش نے بچا لے تو اپنے, ارے ہاؤ صحیح بولے صاحب, انہوں اپنے آپ کو نہیں بچا لے تھا, میرے کیا بچاتے, ارے ہاؤ صحیح بولے آپ. الحیو, میں نے یہ 10 کیسا بچ گئے بولا. میں الحیو کا معنی جس کی نہ بگننگ ہو نہ جس کا کوئی اختتام ہو, وہ زندہ, کوئی نارمل زندہ نہیں کہ کل مر جاتا, ہمارا خدا کل مرنے والا نہیں, نہ جس کی شروعات ہے نہ جس کا کوئی اینڈ ہے. سیکنڈ کیا ہے صاحب؟ میں نے کہا القیوم, اس کو جا کے نہ سنبھالنا, وہ ہم کو سنبھالنا. میں جا کے بت بنایا تو لاجک یہ کہتی, چونکہ میں بنایا انہیں میرے کو سجدہ کرنا ہو بت, میں اس کو سجدہ, لاجک تو یہ نا, میں اس کو بنایا تو انہیں میرے کو سجدہ کرنا, میں وہ کرنا. صاحب پورے غائب ہو گئے, کوئی سنبھال رہا بول کے یقینش نہیں ہے. بولا وہ سنبھالتا نا, وہ ہونا وہ ہے, اس کو اللہ بول رہا ہوں, لا لو تم, اللہ کے علاوہ کوئی ہے تو بتاؤ, میں ہو ہی نہیں سکتا بول, کیونکہ اللہ بول رہا لا الہ الا ہو, ہو ہی نہیں سکتا بول, اللہ تعالیٰ بول, اللہ کے علاوہ کوئی ہو سکتا کیا؟ نہیں. دو میں ڈھیر ختم, ابھی 8 پوائنٹ باقی تھے, ڈیٹیل میں انشاءاللہ باقی کے بیانوں میں, یہاں پر شارٹ شارٹ جاتے رہتے. تو یہ ایک آپ کو آیت الکرسی بہت کام آئیں گی, اور
न्यूटन की थ्योरी वाला खतर के अंदर एक वाक्य पेश आया। अभी मैं दौरे पे गया था तो वहां पर अमेरिका से एक प्रोफेसर इंग्लिश ऑनर उसके ऊपर पीएचडी को पढ़ाने वाला शख्स अमेरिका से आया और साथ बच्चों से पूछ रहा, मैं इस्लाम से मुतमइन हूँ, मेरे कुछ सवालात हैं, यूसुफ अस्तिस से भी पूछ लिया मैं लेकिन मुतमइन नहीं हुआ मैं, कोई है तो तुम्हारे आलिम है, कोई आलिम बैकग्राउंड के कोई है तो लेकर आओ। मैं वहां पर गया था तो हमारे साथी बोले चलिए ना खतर यूनिवर्सिटी में। मैंने कहा चलो जाएंगे गुफ्तगू करेंगे, अगर चाहते छुरी तो तेज होती, कम से कम छुरी तो तेज होती ना, छुरी मतलब ये लॉजिक तेज होती, मिलते रहे ना अपन जब जब क्या नेट प्रैक्टिस करते रहता, बड़े गेमों में जाने से पहले नेट प्रैक्टिस, तो गुफ्तगू में फायदा है, जाना डरना नहीं, आज नहीं तो कल जॉब मालूम होता। तो वहां गए तो अमेरिकन और बोले देखो मेरा एक सवाल है, कुरान यूज नहीं करना, हदीस यूज नहीं करना, इस्लाम को साबित करके बताना, कर सकते क्या तुम? पहला सवाल। मैंने हाँ मैं कर सकता हूँ, डिस्कशन शुरू करेंगे। कुरान यूज नहीं करना, मैं हर दिन नहीं करता, हदीस भी यूज नहीं करना, हदीस भी यूज नहीं करता, साहबी का कौल कुछ भी यूज नहीं, इस्लाम का वर्ड भी यूज नहीं करता, लेकिन फिर इस्लाम को साबित करके बताता इंशाल्लाह। तो ओके स्टार्ट, लेट्स स्टार्ट। मतलब न्यूटन की थ्योरी मानते क्या? हाँ न्यूटन की थ्योरी मानता हूँ मैं। तो न्यूटन की थ्योरी में क्या है खुलासा कि नामालूम चीज को मालूम करना है तो मालूम चीज के जरिए से मालूम करना, टू डिस्कवर द अननोन थिंग थ्रू द नोन थिंग, कॉन्सेप्ट ऑफ इन्फरेंस, यानी ऐसा नतिया निकालते ये है तो ये होगा, ये है तो ये होगा बोलकर। मानते क्या आप इसको? आज की पूरी साइंस इसी पर है। अब आप नहीं मानते बोले तो अलग मसला, नहीं नहीं मैं मानता हूं। तो मैं न्यूटन की थ्योरी से इस्लाम साबित करके बता सकता हूं मैं। वो कैसे? जरा सेफ हटा के इसकी जहां पे कुरान रख दीजिए, इसका ऑथर बता दीजिए, जरा ऑथर बता दीजिए, इसका ऑथर बता दीजिए। कोई अरब अगर इसका कोई इंसान ऑथर है तो फिर इसका टक्कर का कोई लाके बता सकता, क्योंकि दुनिया में क्या है, जब भी कोई कंप्यूटर आता हो कोई और भी कॉपी कर ले सक रहा, कुछ एक आदमी ला रहा था और एक आदमी, लेकिन एक ऐसी चीज है जिसका कोई डबल आ रहा ही नहीं, इसका ऑथर बता दीजिए। इसका ऑथर ढूंढ लेते जाएंगे सिवाय अल्लाह के आपको कोई मिल ही नहीं सकता। तुमने सेब के जरिए से ग्रेविटी मालूम कर ली, कुरान के जरिए से अल्लाह से मैं मालूम कर रहा। डिबेट इज ओवर। उस आदमी ने 3 फेसबुक के थम दिए, अल्हम्दुलिल्लाह कस्टमर इज कन्विंस, अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद सूरह अनाम सूरह आराफ अगर आप पढ़ेंगे तो खास तौर से वो लोग जो ईमान जिनका कोई बैकग्राउंड नहीं है, यानी अहले किताब नहीं है, बाइबल नहीं है, ओल्ड टेस्टामेंट नहीं है, था कुछ भी नहीं है, ऐसे लोग जो सवालात लाते हैं उसके जवाब आपको कहां मिलेंगे? सूरह अनाम और सूरह आराफ में मिलेंगे। सूरह अनफाल और सूरह तौबा के अंदर ये दो सूरह जोड़ा जोड़ा, यहां तक के आप देखेंगे इसके अंदर बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नहीं, सूरह तौबा के शुरू में बिस्मिल्लाह रहमान रहीम है नहीं है, उसके कितने जवाब है? क्यों बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नहीं है बोलते, उसके कितने जवाब है? 24 जवाब है। उसमें से सबसे बेस्ट जवाब जिसको उलमा इकराम ने कहा वो ये है, चूंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया, चूंकि सहाबा इकराम ने नहीं लिखा, लिहाजा हम भी मानते हैं कि वह नहीं है, खत्म हो गया। सबसे बेस्ट जवाब ये, बाकी के जितने भी जवाब है उसका कोई प्रूफ नहीं। अच्छा जवाब है, चूंकि अल्लाह ने जिब्रील सलाम को बताया, चूंकि जिब्रील सलातो सलाम ने ऐसे ही मोहम्मद सलाम को बताया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूंकि सहाबा इकराम चुनाचे हम भी ऐसे ही मान लेते चले जाते हैं। क्यों भाई? क्योंकि अल्लाह सुबहाना व ताला हमको आजमाना चाह रहे हैं कि जो जैसा देते वैसा लेते कि नहीं लेते, एग्जाम है समय आना व आताना आसान। तो सूरह अनफाल और सूरह तौबा का इतना ज्यादा गहरा ताल्लुक है, अगर आप गौर करके देखेंगे तो दोनों के टॉपिक सेम है, इसीलिए उलमा इकराम ने कहा सब तिवाल में 7 की जगह पर दोनों को गिना दिया, अनफाल और तौबा भूल गए। 7 कौन से? सूरह नाम क्या है, अरबिक वर्ड क्या है? सब तिवाल, आ रहा रात में एग्जाम में आ रहा वर्ड, ये डालो ये पूछे, ये पूछेंगे बहुत दिख रहा है इसमें, पूरे चल जाते इनामा बच जाते। सब तिवाल मीन और उसके बाद है मसानी और उसके बाद है मुफसल। अच्छा आपको एक सवाल आ सकता है, वो क्या है? जब टॉपिक एक ही है तो दरमियान में बिस्मिल्लाह रहमान क्यों लाभ है? एक लंबा एक मजमून उतार देना था अल्लाह ताला, एक सवाल आ सकता, सवाल अब कुछ भी आ सकता। सूरह नबा से जब आप कह रहे हैं कि सूरह तारीख तक एक ही टॉपिक है और वाकई दिकरा भी एक ही टॉपिक है, हालांकि उतरा वैसा नहीं देखे, उतरने की कैफियत अलग है, वो सूरह अलग, लेकिन जो आके जुड़ा भी तो लोहे महफूज से उसके अंदर भी लॉजिक है अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसा जुड़ा गया क्योंकि फिलवक जो कुरान मजीद की तरतीब है ये वो तरतीब पहली नाजिल सूरह फातिहा उतरी या सूरह अलग
لیکن ترتیب میں سورہ فاتحہ ہے, بقرہ ہے. حالانکہ بقرہ تو مدینہ میں نازل ہوئی, مکے میں نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کتنی ہے؟ 63 سال. 40 سال کے بعد نبوت ملی, اس کے بعد بچے کتنے؟ 23 سال. 13 سال کہاں کے ہیں؟ بعد 10 سال کہاں کے ہیں؟ مدینے کے ہیں. تو 13 سال میں جو قرآن نازل ہوا وہ سب صورت آخری میں چل جا رہی, مدینے میں جو نازل ہوا شروع میں آ جا رہی. اس کا مطلب اترنے کی ترتیب الگ ہے, لکھنے کی ترتیب الگ ہے. کیوں ایسا لکھا؟ تو لوح محفوظ میں یہی ترتیب سے سورہ فاتحہ ایسا کیوں اترا؟ بتاؤ, جو ضرورت تھی اللہ ویسا اتارے تاکہ آسانی ہو, یاد کرنے میں بھی آسانی ہوتی, لینے بھی آسانی ہوتی, پہنچانے جو ٹائم پہ وہ ٹائم پہ. جیسے بادشاہ فرمان جاری کرتا, دیکھو اب وہاں پر آکرمن کیا جائے, اب وہاں پر نہ کیا جائے, تو جیسے سے تو اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گائیڈ کر رہے تھے, اس کے حساب سے اترا الحمد. تو نہیں بھائی, یہ ایک ساتھ بسم اللہ الرحمن کے بغیر پورے سورے اگر ایک ساتھ پورا لمبا ٹاپک آیا تھا تو اچھا تھا نا. ٹاپک جب سیم ہے تو عرب کے لوگوں کے پاس کیا تھا بولے تو, عرب کے لوگ اس ہار کو پسند کرتے تھے جس ہار کے اندر خوبصورت موتیوں کے درمیان پتھر آئے تھے, یعنی کہ اس سے الگ ہونا چاہیے. سیم ہو تو ان کو نہیں نہیں بھائی نہیں نہیں بھائی تب نہیں بھائی مزہ نہیں آیا. موم بتی کے بجائے آپ ٹارچ لائٹ لے کر ڈالے شیخ, آپ شیر پڑھو بول تو, پان کے بجائے آپ ان کو جو ہے نا تھمس اپ لے کے رکھے تو شیر نکل نہیں. تو ایک تصور ہے, ایک ذوق ہے, جیسا رہتا ویسا. پیپسی کا باٹل کچھ بھی لے کے نہ دینا, انہوں جو بولتے وہ لا کے دیے تو شیر نکلتا. اچھا ویسا ایک شاعروں کا کچھ ہے ویسا بیان. اب اس کو ٹکر چکا ہے, اس زمانے میں وہ شاعری کو بھی ٹکر ہے اور آج کے زمانے میں سائنس کو بھی ٹکر ہے. کیونکہ سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق, ہر زمانے کے اسٹینڈرڈ کو چیلنج دیتے نکلیں گا قرآن مجید انشاءاللہ. اس زمانے میں لٹریسی تھا, آج کے زمانے میں سائنس ہے, فیوچر میں کچھ اور انشاءاللہ. ہر زمانے میں فلاسفی تھی, تو ابن تیمیہ رحمۃ اللہ 9 والیوم میں فلاسفی پہ بک لکھ دیے, 500 فلاسفر کے غلطیاں نکال کے بتا ڈالے, قرآن مجید کو سامنے رکھا الحمد للہ. ہر زمانے میں ٹکر دیا قرآن مجید. تو عرب کے جو لوگ تھے ان کے زمانے میں ان کا ذوق پورا کرنے کے لیے, ٹھیک ہے بھائی تم کو ہار پسند ہے تو تاروں میں بھی کیا کرتے, چھوٹے بڑے وہ دیکھو ایسا, وہ لوگ ایسا جڑاتے تھے, اس کے ذریعے سے منزلیں معلوم کرتے تھے وہ ہار ایسا. تو اس لیے کہتا ہے عرب کا شاعر کہتا ہے, اذا مسوریا فی سمائی تعرضت تعرض اثناء الوشاح المفصلی, کیا کہہ رہا ہے کہ یہ جو رات آئی ہے ایسی رات آئی ہے ایسا لگتا ہے جیسے کہ ہیرے اور پتھر کے بنے ہوئے ایک ہار کی طرح آسمان مجھے نظر آ رہا ہے. وشاحل مفصل, کیا بڑا رہا ہے اس میں؟ مفصل یعنی کہ فصل, بار بار بسم اللہ الرحمن, تھوڑے تھوڑے دیر کو بسم اللہ الرحمن الرحیم آیا, بسم اللہ الرحمن الرحیم آیا, تو ان کے ذوق کے حساب سے بھی اچھا ہے. اس حد تک ٹکر دیا گیا الحمد, ماننے والے مانے نہیں ماننے والے اس کو, یعنی ان کے ذوق کو تک بھی خیال رکھ کے سمجھایا گیا. اس سے بڑھ کے قرآن مجید کی ہمدردی اور نصیحت کیا ہو سکتی؟ لیکن نہیں ماننے والا تو ہی نہ چاہے تو بہانے ہزار ہے والا. سورہ توبہ کے اندر اگر آپ غور کر کے دیکھیں گے تو ایک کانسیپٹ ملتا ہے پیس کیپنگ فورس, السلام المسلح. اسلام میں طاقت کا استعمال دہشت گردی کے لیے ہے, ظلم کرنے کے لیے ہے, یا ظلم مٹانے کے لیے, امن قائم کرنے کے لیے, امن ختم کرنے کے لیے قائم کریں. تو پیس کیپنگ فورس ایک ایسی فورس جو امن قائم کرنے کے لیے بنائی جاتی, اور اس نظریے کو آج یو این مانتا ہے. 1945 میں جو یو این کا کانسیپٹ بنا, اس کے جو چارٹر بنے, انہوں نے کہا ہم بھی طاقت رکھیں گے لیکن امن کو قائم کرنے کے لیے. اس کا مطلب عقل اور دنیا فورس کے خلاف نہیں ہے, اس فورس کے خلاف ہے جو دہشت گردی پھیلاتی ہے. الحمدللہ اسلام میں بھی فورس ہے لیکن پیس کیپنگ فورس ہے الحمدللہ, کوئی پرابلم نہیں بھائی. بھائی آ جاؤ اسلام میں, ارے نہیں ابھی نہیں ختم ہوا, آ جاؤ اسلام میں, سیم ہی ہے. تو سورہ توبہ کا پورا خلاصہ اگر آپ, سورہ توبہ میں توبہ کا ذکر آ رہا ہے. انفال کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مال غنیمت. انفال کا مطلب ہوتا ہے مال غنیمت. تو یہاں پر مسلمانوں کو کہا جا رہا تم ذرا سیلف ٹرینڈ ہو جاؤ. کیوں؟ امن قائم کرنا ہے تو تم طاقت والے نہیں رہیں گے تو کیا امن کل کے ظلم کو روک سکتے کیا؟ نہیں. تو طاقت استعمال کرو تاکہ کل کے دن تم ظلم کو روک سکو. اور سورہ توبہ کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو یہ کفار قریش تو نان ایلیجیبل کیٹیگری میں چلے گئے, اے مسلمانوں اگر تم بھی جو ہے اپنی ایلیجیبلٹی کھولیے, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تم اپنے گھروں میں بزی ہو گئے دنیا میں, پھر تمہاری ایلیجیبلٹی بھی ختم ہو جاتی. کہاں پر ہے؟ سورہ توبہ میں. کہا سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 24, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم
وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمر والله لا يهدي القوم الفاسقين. تو سورة توبہ میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو وارننگ دے دیے, غیر مسلم کو بتا دیے کہ جو بھی ہے اللہ کے طریقے کے بتلائے. سورہ توبہ کے اندر اگر دیکھیں توبہ کا ذکر ہے, یعنی مطلب یہ ہے کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے, جو کلمہ نہیں پڑے ہیں ان کے لیے بھی, جو مسلمان. سورہ انفال کے اندر پہلی جنگ کا ذکر ہے, جنگ بدر کا, اور سورہ توبہ کے اندر سب سے آخری جنگ کا ذکر ہے, جنگ تبوک کا. تو سورہ انفال اور سورہ توبہ کے اندر ذرا فورس کا استعمال, لیکن وہ فورس ظلم کے لیے نہیں, بلکہ وہ فورس امن قائم کرنے کے لیے آفیشیل لیول پر جو ہوتی ہے, بچہ بچہ گلی گلی میں ہاتھ ڈالنے کے لیے. سورہ یونس, سورہ ہود, سورہ یوسف, تین نبیوں کا نام ہے. دوسواں سورہ سورہ یونس, گیارہواں سورہ سورہ ہود, بارہواں سورہ سورہ یوسف. یہاں نبیوں, تین نبیوں کا, یعنی تین نبی کون ہے؟ توکل میں مثال تھے لوگ, توکل میں مثال تھے. سورہ ہود اگر آپ پڑھ کے دیکھیں گے, سورہ یونس اگر آپ پڑھ کر دیکھیں گے, تو سورہ یونس میں آپ کو سبق سکھایا جا رہا ہے کہ انسان سے غلطی ہو سکتی ہے. یونس علیہ الصلوۃ والسلام تھوڑی سے جلدی میں انہوں نے ایک ڈیسیشن لیا, نتیجے میں مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے, لیکن وہ اعتراف کرنے والے تھے. اچھا انسان وہ ہوتا ہے اعتراف کر لے, تو اللہ ان کو نبی کا درجہ دے رہے ہیں, الحمدللہ. اس کا مطلب اگر ہم سے کچھ غلطی ہو جائے تو اس کا مطلب اینڈ نہیں ہے, ابھی بھی اچھے بننے کے بہت بڑے چانسز ہیں. نبیوں سے اللہ غلطی کرواتا ہے, کیونکہ اللہ ہی ہے جو عیبوں سے پاک ہے. انسان لیکن وہ غلطیاں جو ہے, نبیوں کو ہم غلطیاں نہیں بولیں گے, چوک بولیں گے. کیا بولیں گے؟ ادب کریں گے. کبیرہ گناہ نہیں بولیں گے, صغیرہ گناہ, گناہ کا ورڈ بھی استعمال علماء کہتے ہیں ادب کرو, نہیں چوک بولو. کیا بولنا؟ چوک ہو جاتی ہے. ان کو جب ریئلائز ہوتا ہے تو اس سے زیادہ وہ لوگ اعتراف بھی کر لیتے. تو انبیاء کی شان میں ہم کو ادب سے پیش آنا چاہیے. تو یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے چوک میں بھی ہمارے لیے سبق ہے, وہ یہ ہے کہ تم سے اگر کوئی غلطیاں ہو تو ڈرنے کی بات نہیں, پھر اسلام میں دروازہ کھلا ہے, پھر تم ایک بڑا مقام پہنچ سکتے ہو, ڈرنے کی بات نہیں ہے. تو ایک ہمت دلائی جا رہی. اور یہ تینوں قصے اس وقت پر نازل ہوئے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار قریش بہت ستا رہے تھے, تو تسلی کے لیے نازل ہوئے یہ تینوں سورے. اگر آپ سورہ یونس, سورہ ہود, سورہ یوسف, مکی سورت ہے, اگر آپ یہاں سے لے کر تقریباً سورہ حج تک آپ دیکھتے جائیے, درمیان میں صرف حج ایک مدنی سورت ہے, رات کے بارے میں کچھ علماء نے مدنی کا, پورے مکی سورت ہے. یہ سورتیں اس وقت پر نازل ہوئی جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے میں کافی سخت تکلیفوں سے گزرنا پڑ رہا تھا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ یونس علیہ الصلوۃ والسلام اور پھر اور نبیوں کا زیادہ ذکر یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا, تو سورہ کا نام سورہ یونس. سورہ ہود زیادہ اس میں ذکر ہود علیہ الصلوۃ والسلام کا, تو سورہ ہود. سورہ یوسف تو ماشاءاللہ پورا سورہ ہی. کیا سبق ہے سورہ یوسف میں؟ سورہ یوسف کا سبق کیا ہے؟ سورہ یوسف میں توحید, آدمی کیسے بھی حالت میں ہو جاؤ توحید کا کام نہ چھوڑے. جیل میں چلے گئے, وہاں جا کے کیا کرے انہوں؟ ارباب متفرقون خیرون من اللہ الواحد القہار. الگ الگ رب چاہیے یا ایک ایسا رب جس کے اندر پورے کا پاور ہو؟ کون سا چاہیے؟ الگ الگ رب ہونا یا ایک ایسا جس کے اندر پورا کا پاور ہو؟ اب سب بولیں گے ارے ایک مل گیا تو بس ہے بھائی, کیونکہ مصیبت بارش کا کون سا تھا میں؟ اب لکھنا پڑتا بارش کا ہونے, چاول کا ہونے, دال کا ہونے, پورا یاد رہنا وہ مصیبت وہ ٹائم پہ. تو اس کا نام لیا وہ ٹائم پہ, میرا نام نہیں لیا. نہیں وہ بھول کے لے لیا تھا اس کا, ایسا ہو جاتا تھا. اس لیے ایک ایسا جس کا پورا پور ہو تو مسئلے ختم, سکون, الحمد. تو کیسی لاجک ہے؟ انبیاء اکرم کا طریقہ بہت سادہ سیدھا ہوتا ہے, لیکن وہ سادے سیدھے میں سوچنے مجبور آتا ہے قدر. ہمارے لیے ہو سکتا ہے سنتے سنتے ہم یوز ٹو آتے, غیر مسلموں سے, یہاں پر دائی ہیں ان سے پوچھیے آپ, غیر مسلم کتنا اثر لیتے ماشاء اللہ. تو وہ لوگ چونکہ سنے نہیں رہتے, ہم لوگ سنتے سنتے کیا سن کے ایسا کبھی ہوا, لیکن ایسا نہیں ہے. اب یہ جنریشن نہیں, وہ گیا پرانا جنریشن تھا. تو سورہ یوسف میں اور ایک بھی ایک ہے, بعض لوگ بولتے ہیں بھائی غیر مسلم ملک میں اگر آپ کچھ عہدہ پاتے ہیں نا تو نہیں لینا, کیونکہ اپن غیر مسلم کو سپورٹ کر ایسا ہوتا, لہٰذا ووٹ بھی نہیں ڈالنا. ذرا ہمارے جذباتی لوگ, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جو منسٹر بنے
तो वहां का बड़ा कौन था, मुस्लिम था गैर मुस्लिम था? गैर मुस्लिम जगह में ओहदा अगर आपको लेकर कुछ मुसलमानों के प्रॉब्लम अगर मिनिमाइज कर सकते हैं तो वो भी बहुत बड़ी, वो भी बहुत बड़ी नेमत है ना। इससे कि हाथ पे हाथ रखे कुछ भी हो जाए तो अल्लाह बचा लेता, बोले तो मुसब्बिब तो अल्लाह, असबाब तो आपको लेना ही पड़ेगा कुछ ना हो। जितना मिनिमाइज कर सकते हैं करिए। यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी में हमारे सबक है, जवानी का सबक है। जवानी में कैसा उनको वरगला है, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने इज्जत की और अपने ईमान की हिफाजत की कि नहीं की, अल्हम्दुलिल्लाह। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी से हमें सबक मिलता है कि देखो गड़े में अगर तुमको हासिद हसद करने वाला तुमको अगर गड़े में गिराता है ना तो कुछ बुरा होने वाला, एक दिन जो है ना वो हसद वाला नीचे रहेगा, तुम ऊपर जाओगे। और एक तरीका, ऊपर जाने का तरीका क्या है, वो गड़े में से आए तो खूब एक्सपीरियंस मिलता, जरा वो एक्सपीरियंस काम आता बाद में। अब अचानक ले आके आज से आप बादशाह बोले तो क्या करूं, मैं सेब खाऊं क्या, बोलता हूं सेब खा रहे हो, एक बादशाह सेब खा रहा था उन्हें, नहीं हुकूमत कैसे चलती, तो जरा गड़े में से आना पड़ता, जरा आप रोड पे आके प्रॉब्लम फेस करे तो जरा ये छुरिया तेज होते ना तब, अरे कैसा चलता मानो। मार्केटिंग करते हुए तो मैनेजर बने तो समझ में आता, मार्केटिंग करके बगैर मैनेजर बन गए तो बहुत मुश्किल हो जाती, मुसीबत आते पसीना पसीना आके हट अटैक मर जाता। अगर ऐसा झेल लेते कर लेते है ना, ऐसा स्ट्रांग हो जाते, जब आदमी मुसीबतों से गुजरता है, सोना है ना, सोने को अच्छी तरीके से जलाए तो सुनार क्या करता, आखिर में सोना क्या हो जाता, चमकता। तो बंदे का ईमान भी कब चमकता, जब मुसीबतों से गुजरता है। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाए कि बंदों पर मुसीबतें आती हैं, अल्लाह नाराज होकर नहीं, तुम्हारे ईमान चमकते हुए ईमान अल्लाह को पसंद। आपको चमकता हुआ बूट पसंद है, जूता, अल्लाह को चमकता ईमान पसंद है। और वो आता कैसा, जरा मुसीबतों से गुजर, तो मुसीबतों से घबराना नहीं, अल्लाह के करीब और हो जाता है बंदा। तो ये वाकयात है सूरह रात के अंदर, ये तीन सूरों में तारीखी वाकयात के जरिए से तसल्ली दी गई और कुफ्फारे कुरैश को धमकी दी गई कि अभी मौका है। सूरह रात के अंदर तारीखी वाकयात नहीं है दादा, आफाक और अनफुस, फिर वड़ा है, क्या है वड़े, आफाक और अनफुस। आफाक माने कायनात के निशानियां, पूरे कायनात इसमें यहां तक है। ये कुरान, ये जो कुरान है, कुरान में यहां पर, हाँ अल्लाह फरमा, ये जो कुरान है क्या कह रहे हैं, देखिए सूरह रात में बता रहे हैं, अगर ये कुरान अल्लाह चाहता तो ये कुरान में क्या पावर है तुमको बता सकता था, लेकिन इसका पावर अल्लाह हिडन कर दिया। बोरे क्या पावर है इसमें बता रहे मान, ये अगर ये कुरान को लेके पहाड़ की तरफ करे तो पहाड़ चलना शुरू हो जाएगा, मुर्दे की तरफ करे कब्रिस्तान में से मुर्दे निकल के, उतना पावर है इसमें। लेकिन अल्लाह ताला इसको ऐसा नहीं रखे, मतलब पब्लिक में नहीं बताए, क्योंकि वो बताए तो कोई भी कलमा पढ़ लेता। असल तो एग्जाम नहीं रहा ना, एग्जाम ये है कि अल्लदीना युमिनूना बिलगैब। तो बाद लोग बोलते हैं अगर ऐसा जर्रा ऐसा है ना था अपने पास भी, ऐसा छोड़ो तो जल्दी कलमा पढ़ा ले सकते हैं। बाद रहते दाई आते एक दिन में उन पूरा कलमा पढ़ाते, देख कोई भी नहीं पढ़ रहे हो तो फिर वापस जाके, हाँ अक्सर ऐसी कोई छड़ी है क्या ऐसा लगाते हैं कलमा पढ़े, तेज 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 से पढ़ा ले चल जाता हूँ मैं, ऐसा कुछ भी नहीं रहता, प्रोसेस है। 250 साल करके भी आखिरी में कुछ लोग कलमा पढ़े, हिदायत का डिपार्टमेंट हमारा वो टारगेट है ही नहीं, ठीक है। तो सूर्य रात के अंदर नशानियां नशानियां, तो अगर आपको न्यूटन जैसे लोग मिलते हैं जो कायनात पे बहुत गौर करते ना, तो उनको सूर्य रात सुना देना, ठीक है। ऐसे लोग जो साइंटिफिक माइंड कहते हैं उनको सूर्य रात सुनाना, सूर्य नूर और ऐसे नशाने वाले जितने सूरतें हैं ना, सूर्य नूर है, सूर्य मोमिनून है, माशाल्लाह कई लोग कलमा पढ़े हैं, कई लोग कलमा पढ़े ना, उनसे इंटरव्यू लिया तुम लोग कलमा क्यों पढ़े, अरब यूरोप के लोग खासतौर पढ़े लिखे लोग, तो लोग बोले इसके अंदर जो नशानियां है ना सोचने पे मजबूर कर दिए। तो कलमा पढ़ने वालों की दास्तारें पढ़िए, आपको समझ में आएगा इन आयतों में क्या पावर है। सूर्य रास, उसका सूर्य इब्राहिम, सूर्य इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर क्या क्या नियमतें हुई, सूर्य रात के अंदर नियमतें, सूर्य इब्राहिम में क्या है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर क्या नियमतें हुई उसका जिक्र है। सूरह राद में क्या क्या नेमतें अल्लाह ने तुम्हारे लिए दी हैं, सूरह इब्राहिम में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़ा आपको डिटेल में मिलेगा। सूरह इब्राहिम के बाद सूरह हिजर, अभी तक नबियों का जिक्र होता अब कौमों का जिक्र हो रहा, हिजर में कौन सी कौम थी, कौमे समूद। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ भेजे गए थे ना मक्के में, ये राइट साइड पर इराक का जो एरिया, यहाँ पर कौन थे, नूह अलैहिस्सलाम, इदरीस अलैहिस्सलाम, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजे गए नीचे यमन की तरफ, यमन और सऊदी अरब के दरमियान कौम आद, हूद अलैहिस्सलाम, ये ऊपर जो सीरिया से लेके मदीने के दरमियान का जो एरिया है ना, यहाँ पर कौम समूद थी। ये इधर जरा लेफ्ट साइड पे जरा देखें अगर आप,
तो यहां पर मिस्र पड़ता है, यूसुफ अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, शोएब अलैहिस्सलाम, ये जो एरिया है पूरे। अगर आप ऊपर के साइड पर देखते हैं, ऊपर के साइड पर अगर आप देखते हैं, ये सीरिया, फलस्तीन, ये सारे एरियों में आपको इब्राहिम अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, यसा अलैहिस्सलाम, लूत अलैहिस्सलाम, ये पूरा ऊपर का, यानी अतराफ में नबी आए हैं, रसूल आए हैं, लेकिन मक्के में नहीं आए थे, मक्के में भेजे गए हजरत मोहम्मद मुस्तफा। वैसे गुजरे नबी गुजरे, लेकिन बाकायदा नबी बनाकर नहीं भेजे, जैसे उम्रे के लिए, हज के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए, इस्माइल अलैहिस्सलाम आए, लेकिन बाकायदा नबी बनाकर, लितुनदिरा कौमम मा उनदिरा आबाउहुम फहुम गाफिर, बाकायदा नबी बनाकर भेजा गया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो यहां तक हिजर को, तो आपको मालूम होना पूरा नक्शा क्या क्या है, कहां पर क्या क्या हो रहा, अतराफ में कौन कौन आए, कहां पर कौन, नूह अलैहिस्सलाम आए, खाली ख्वाब में चल रहा, हाँ आधा है, समूद है, क्या है, तुम्हारे बेडरूम में आए, अच्छा तसव्वुर रहना जरा, क्लियर रहना, दीन क्या, नहीं वो क्या है, वो पूरा प्लाज्मा, वो पूरा ऐसा करके जाके पढ़ के करके ढूंढ के करके निकल के पूरा यूट्यूब देख लेके, वो पूरे फिल्मा देख लेके निकल, उतना बारीकी में जा रहे हैं, कुरान मजीद में डेप्थ क्यों नहीं, बारीकी क्यों नहीं, आफाक व अनफुस के नशानों पे गौर क्यों नहीं, ये वाकया तो कहाँ हुआ, कौन है, कहाँ है, क्या ऐसी नॉलेज रहना था, बोया था फर्र निकलना, नहीं ऐसी जनरेशन अगर तैयार होगी नौजवानों की, तो फिर कोई हिला सकता हमारे ईमान को नहीं, इंशाल्लाह। सूरह हिजर, सूरह नंबर, इसके अंदर सिर्फ हिफाजत हिफाजत की बातें, गौर करके देखा हमने, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु, खाली हिफाजत की बातें, और यहाँ पर शैतान आके बोल रहा मैं तेरे बंदों को भटकाया, तो अल्लाह बोल रहे मोमिन तेरे बस में आ ही नहीं सकते, बोल रहे आके अल्लाह ताला फरमा रहे ये हमने हर तरीके से हिफाजत कर दी है, तुमको डरने की जरूरत नहीं, शरीयत महफूज है, ऐ लोगो तुम भी महफूज है, हिफाजत हिफाजत की बात है। हिजर माने पत्थर को बोलते हैं, क्योंकि जो समूद के लोग हैं ये पत्थरों को तराशते थे और किले बनाते थे, उसमें रहते थे, और एक भी इसका मतलब है कि हिजर काबे के अतराफ में भी एक हिजर है, यानी कि काबे के करीब में रहने वाली कौम, दो भी मतलब है हिजर। सूरह हिजर, सूरह हिजर सूरह नंबर 15, उसके बाद है सूरह 15, सूरह हिजर नंबर 15, उसके बाद है सूरह नहल। सूरह नहल के अंदर आप गौर करेंगे नियामतों का जिक्र है, शहद की मक्खी, शहद की मक्खी के बारे में खासतौर से जो मिरेकल है, शहद की मक्खियां पर फीमेल का जिक्र हुआ कुरान में या मेल का, फीमेल का, वह ओहा रब्बुक, वहां पर अल्लाह ताला जो खिताब कर रहे हैं फीमेल का खिताब है, क्यों, आज की साइंस ये कह रही है कि पूरी जो शहद की मक्खियों का जो वर्ल्ड है ना, इसको लीड करने वाले वाला जो राजा नहीं कौन है, रानी है, हनी बी रानी, और जो मर्द उनके जो मेल होते ना, उनका काम क्या है, खाली घर में पड़े रहना, कितनी अच्छी जिंदगी है शेख, और इनका काम क्या है, फूलों से जाना, रस लाना, निचोड़ना, ऐसा, और ये यहाँ ये लोग बच्चों को देख लेते रहना, मर्द हजरात, उल्टा है पूरा सिस्टम, अक्सर ये सिस्टम आपको कहाँ नजर आता, फ्लाइट में नजर आता, पूरे औरता बाहर क्या चाहिए, अंदर बेचारे मर्दा बैठ के पैका बना लेते रहते, नहीं हनी बी का कॉन्सेप्ट वहां पर चल रहा फ्लाइट के अंदर। तो सूरह नहल सूरह नंबर 16, दरम्यान में चुटकुले दे रहे हैं सोना बोल के, क्योंकि बिरयानी बहुत भारी दिख रही, ऐसा आ रहे बादलों के तारे, उससे पहले मैं कुछ तो भी कर दे रहा हूँ, या तो तोहफा दे दे रहा हूँ, कुछ तो भी कर रहा हूँ, ये सब अब्रका डबर अब्रका डमदारी डर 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 करते ना पड़ता, नहीं तो इल्म नहीं जाता फिर कौम में, अब कौम में इल्म देना बोलते हो तैयारी भी करके आना, फिर आके इधर डालना भी है, और डालने के लिए आंखा खुले रहना है, अब लकड़ी तो नहीं लगा सकता आके सबको, तो चुटकुले देना पड़ता, चुटकुले देते हाँ तो आपकी मदद कर रहा हूँ मैं, ये मत समझा रही है कुरान के तो इतने चुटकुले को पूरे सोते ना, तो आवाज भी आती, कुछ लोग मुर्गी के साथ होते, अरे अब पूरी नींद फिर कल मैं नहीं आऊंगा, कल आप चाहे इधर आके बैठे भी तो मैं नहीं आने वाला हूं, तो क्यों ना आज ही टाइम दे ले भाई, वैसा सोचो, और खबर की तैयारी, ओ अब तो नींद चल जाना चाहिए, खबर की तैयारी इसलिए बोला मैं, खबर बोलते आदमी जरा नींद आ रही भी तो बाजू रख देता। तो सूरह नहल सूरह नंबर 16 में नेमतें नेमतें, सबसे बड़ी नेमत क्या है बोलिए दुनिया में, देखते हैं कुरान, कुरान के वर्ड में बोलिए, मैं अपने अपने वर्ड, ईमान भी सही है जो भी बोले सही है, लेकिन कुरान में क्या वर्ड है, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, एक नेक बीवी, एक कते अब चार गए कुन, मेरे वाइफ भी है तो, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम व रदीतु लकुमुल
तो नेमत सब मैंने तुम्हारे लिए नेमत को मुकम्मल किया, और वो क्या है? तो सबसे बड़ी नेमत क्या है आपको? तो सबसे बड़ी नेमत इस्लाम में तौहीद। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र आ रहा, अब आप गौर करके देखिए पूरे सूरतों के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र आ रहा है यार, पूरे चाहे यूनुस सूरह यूनुस से गौर कर लेते हैं, या तो इशारा आ रहा या तो डायरेक्ट नाम आ रहा, कुछ ना कुछ कहां तक सूरह हज तक पढ़ लेते चले जाइए आप, इब्राहिम इब्राहिम। क्यों? इसलिए कि जो कुफ्फार कुरैश है ना, वो कहते थे हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पैरोकार हैं। आज भी कई बोलते ना हम वेदों के मानने वाले, ठीक है तुम्हारे वेदों के हिसाब से समझा दो। कुछ लोग बोलते हम बुद्धा के, ठीक है तुम्हारे किताब की साइकोलॉजी। तो कुफ्फार कुरैश इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बड़ा मानते थे, तो सूरह हज तक पढ़ लीजिए अल्लाह ताला इब्राहिम अलैहिस्सलाम अगर तुम मानते हो, फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो ऐसे नहीं थे ना, वो तो तौहीद पे थे ना, वो तो शिर्क करने वाले नहीं थे ना। तो अल्लाह ताला उनका तरीका, एक साइकोलॉजी तरीका है। कई लोग पूछते भाई आप उनको ऐसा क्यों समझा रहे हैं, तो हम कहते हैं भाई वो साइकोलॉजी है, वो आपके कुरान से कैसे समझेगा, उसकी किताबों से उसको समझाएंगे, कुरान का तरीका है। ये तरीका क्या है? कुरान का तरीका है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन उसके लिमिट है, उसके कुछ कंडीशन अप्लाई, ऐसा स्टार डाल देना। पहले इस्लाम की तालीम अच्छी रहना, बाद में हम दूसरे चीज़ों को अपनाएंगे हसबे ज़रूरत, उलमा जितना बताए हैं इंशाल्लाह इस्लाम के दायरे में रहकर। सूरे हिजर सूरा नंबर 15, सूरे नहल सूरा नंबर 16। तो सूरे नहल में आप ये नेमतों का जिक्र, आखिरी में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र आ रहा, वो एक उम्मत थे तौहीद की नेमत को लेकर, इन्ना इब्राहिम अकाना उम्मतन, एक उम्मत थे। क्यों? आप पूरे शहर में अकेले, लेकिन तौहीद को नहीं छोड़ना चाहिए, कुछ भी हो जान दो लेकिन मेरा सर अल्लाह के अलावा कहीं पर भी नहीं, कुछ भी हो जाओ मैं अकेला। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो थे पहाड़, आग में डाल दे रहे कुछ भी कर दे लेकिन झुकने तैयार मानने तैयार नहीं, एक उम्मत। अल्लाह ताला हम सबको डटने वाला बना दे, आमीन। तो उसके बाद जो है सूरह नहल के अंदर जिक्र आया, तीन तरह के गिरोह होते जब दावत का काम करने आते आप, कुछ लोग रहते जो अकल को अपील करे हिकमत से मान लेते, गैर मुस्लिम की कैटेगरी, तीन कैटेगरी। सेकेंड कैटेगरी क्या रहती? वो अकल से नहीं जज्बाती होते, ऐसा नहीं ऐसा नहीं, ओफ ह्यूमैनिटी ह्यूमैनिटी ओफ यार सो लवली होता ना, ये मोइज्जत कैरेक्टर, ये कोटे कैसे कैटेगरी के लोग। तीसरे थे वाई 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 जिदाल कैटेगरी। तीन तरह के रहते गैर मुस्लिम, तीनों के हिसाब से तैयारी करके जाना बाद। उदो इला सबिल रब्बी का बिल हिकमत इंटेलेक्चुअल, खाली अकल से अपील। कुछ रहते उनको इल्म कुछ भी नहीं माता, जज्बाती, अक्सर ये अवाम रहती, अवाम जिनका इल्म ज़्यादा नहीं रहता जज्बाती रहते। कुछ इल्म वाले भी जज्बाती हो जाते, तो उनको मोइज़त की कैटेगरी। कुछ है जो बाकायदा मेंटली तैयार हो के आते सवाल करते, वो है जिदाल कैटेगरी। तो आपको दोनों एतबार तैयार होना पड़ेगा। सूरह नहल, सूरह नहल के बाद सूरह बनी इसराइल, बनी इसराइल के अंदर आप टॉपिक देखेंगे कुरान कुरान। इसमें जितना कुरान मजीद के बारे में दिख रहा है पूरे किसी भी सूरे में उतना कुरान मजीद के बारे में नहीं। कुरान मजीद का चैलेंज इसमें अंदर है, कुरान मजीद के मौजज़े इसके अंदर है, कुरान मजीद शिफा है बोलकर इसके अंदर है, कुरान मजीद तुम लोग क्यों नहीं मानते बोल तो उसके अंदर जिक्र है। इसके अंदर 15 ऐसे सिफतें, 15 है 25 है, ये आप लोग जरूर पढ़िए। सूरे बनी इसराइल सूरा नंबर 17, सूरा नंबर 17 के आयत नंबर 20 से लेकर 35 तक, 40 तक बल्कि आप पढ़ेंगे तो इसके अंदर 15 ऐसे उसूल बताए गए जो एक मोमिन को अपनाना चाहिए। आप लोग रमजान मुबारक में जरूर पढ़िए, ये 15 पॉइंट है। उसमें तौहीद का जिक्र है, उसमें अच्छे अखलाक का जिक्र है, नाप तोल में कमी नहीं करना चाहिए, जिना के करीब मत जाओ, और इसी तरीके से आहद पूरे करो, और किसी के तोह में मत लगो, नहीं मालूम है तो मत बोलो, बगैर इल्म के मत बोलो, अच्छे अच्छे जो एक उसूल, एक अच्छे मुहद्दब इंसान के लिए वो उसूल अक्सर हम तोड़ देते हैं। तो बनी इसराइल जरूर पढ़िए इंशाल्लाह। तो बनी इसराइल के अंदर चैलेंज भी है, बनी इसराइल के अंदर कुफ्फार कुरैश को बोल रहे लाओ एक ये सूरे ला सकते तो लाओ, इस तरीके का चैलेंज भी सूरह बनी इसराइल। बनी इसराइल के बाद आपको जिक्र मिलता है कहफ का। अब आइए सूरह कहफ, हमारे बहुत सारे लोग सूरह कहफ के बारे में सुनना चाहेंगे कि भाई सूरह कहफ, सूरह कहफ जो हम हर जुमा में पढ़ते, पढ़ते नहीं पढ़ते, सब लोग पढ़ रहे सूरह कहफ हर जुमा पढ़ते ना। आने वाले एक हफ्ते तक आपके जितने मसाइल हैं माइंड पीसफुल रहेगा इंशाल्लाह, आपके जो मसाइल हैं हल हो जाएंगे, रहमत रहती, आने वाले पूरा हफ्ता सिक्योर, पूरे कामात तेज बन जाते। तो सूरह कहफ पढ़ते रहना चाहिए। कैसा पढ़ते? शेख अजमी कैसा पढ़ते? औदु बिल्लाह मिनश शैतान, सूरह शेख अजमी पढ़ते, अच्छा पढ़ते,
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. تو سورہ کہف ماشاءاللہ پڑھتے ہیں آپ لوگ جمعہ میں. سورہ کہف کے اندر فتنوں سے حفاظت. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو سورہ کہف پڑھے گا وہ فتنوں سے محفوظ رہے گا. دجال اگر آئے گا تو سب پر کیا پڑھو بولے؟ سورہ کہف کے شروع کے یعنی کہ 10 پڑھنے تھے دجال کے فتنے سے محفوظ. تو فتنہ کیا ہے؟ فتنہ اس کے اندر چار بڑے فتنوں کا ذکر ہے. ایک ہے اقتدار کا فتنہ, اقتدار مطلب حکومت. ایک ہے مال کا فتنہ, جائیداد, مال جائیداد. اکثر دیکھیں آپ بعض خاندان میں مال کے مسئلے کو لے کے لڑے ہوئے آپس میں مل رہے ہیں, فتنہ ہو گیا خاندان میں. فتنہ مال کا, فتنہ علم کا, فتنہ اور مال کا فتنہ ہے, علم کا فتنہ ہے, دین کا فتنہ, ریلیجن. تو جو کہف والے لوگ تھے اپنا دین بچانے کے لیے لوگ کہاں چلے گئے تھے؟ غار میں چلے. تو دین بچائے نا, کبھی بعض لوگوں کے دین فتنہ بن جاتا, اس کو اپنا دین بچانے کے لیے ادھر سے ادھر ادھر سے بعض ریورٹس کو ہم دیکھتے بیچارے ان کے لیے دین فتنہ بنا ہوا. اور بعض مسلمانوں کے لیے بھی ان کے گھر میں صحیح عقیدہ فالو کرنے کے لیے ماں باپ اجازت نہیں تھے. اللہ حفاظ فرمائے. سورہ کہف پڑھے تو تسلی ہوتی ان شاء اللہ, اللہ کی حفاظ, اللہ کی مدد آ کر رہے گی ان شاء اللہ ان کو. سیکنڈ جو ہے اقتدار کا فتنہ. یونس ذوالقرنین کو اللہ نے اقتدار دیا لیکن الحمدللہ وہ اقتدار میں ثابت قدم رہے, اچھا کام کیا کہ نہیں کیا, اچھا کام کیا انہوں نے. علم کا فتنہ, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن کہہ دیا کہ ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ سے ہی بڑھ کے کوئی جاننے والا ہے کیا؟ تو انہوں نے کہا مجھے تو نہیں معلوم, میرے سے ہی بڑھ کے کوئی جاننے والا ہے کیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا آپ جائیے. کہا گئے آپ کا جو یورپ کا جو ایریا ہے مجمع البحرین, وہ نہر سوئس جو ہے نا, وہاں تک گئے موسیٰ علیہ السلام. وہ یورپ, وہاں پر خضر علیہ الصلوۃ والسلام کی ملاقات ہوئی اکارڈنگ ٹو دا مفسرین. تو وہاں تک گئے تو تب جا کے بھرا ان کو پتا چلا کہ اور ایک بھی ہے کوئی علم والا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ اچھا وہ آدمی ہوتا ہے جو ریئلائز کر لیتا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ریئلائز کر لی. ہم کو ہمارے اس میں نصیحت کیا ہے, کبھی علم زیادہ آتا ہے تو آدمی کو پراؤڈ آنے کا چانس رہتا, یا اس کو ایسا کچھ سوال جملہ نکل سکتا جو اللہ پسند. تو آدمی کو ہمیشہ جملہ بولتے وقت پہ خیال رکھنا ہے اللہ دیا, الحمد للہ اللہ تعالیٰ دیا, جو بھی ہے الحمد للہ ہے, اس طریقے سے بات کرے تو یہ اچھا ہے. تو کچھ بھی آنے پراؤڈ نہیں آنا, کیسے بھی فتنہ نہیں ہو جانا, وہ آزمائش نہیں بن جانا. فتنہ مانے آخرت میں کامیابی سے روکنے والا نہیں بن جانا, اس کو بولتے فتنہ. فتنہ مانے وہ چیز جو آپ کو, جیسے آپ کا بچہ ہے وہ فتنہ بھی ہے نعمت بھی ہے. اگر اس کے خاطر آپ حلال و حرام میں فرق نہیں کریں تو بچہ کیا ہو گیا؟ اگر وہ بچہ آپ کے ذریعے سے آپ کو کچھ بھی حلال و حرام کا کچھ پرابلم نہیں آتا, الحمدللہ نعمت ہے. تو اللہ ہمارے پورے خاندان کے رشتہ داروں کو ہمارے نعمت بنائے نہ کہ فتنہ بنائے, یہ دعا. تو اور ایک اس کے اندر فتنے کا ذکر آ رہا ہے, جائیداد کا فتنہ. دو باغ والوں کا ذکر ہے, ایک نے غرور کا غرور میں آ گیا, دوسرا نے کہا ایسا میں نہیں کہنا چاہیے, آپ کو ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا چاہیے تھا لیکن اس نے نہیں پڑھا, آخر میں اس کا باغ تباہ ہو گیا کہ نہیں ہو گیا. تو مال و جائیداد فتنہ بن گئی. تو سورہ کہف کے اندر فتنے کا ذکر ہے, سورہ مریم کے اندر عیسائیت کا ذکر ہے, سورہ طہٰ کے اندر یہودیوں کا ذکر. سورہ مریم کے اندر عیسائی حضرات کو کنوینس کرنے کے تقریباً سامان ہے اس کے اندر, بلکہ سب سے بڑا جو ان کا سن آف گاڈ بول کے جو عقیدہ ہے نا, اگر آپ وہ پڑھنا چاہ رہے تو سورہ مریم پڑھی. لقد کیا ہے وہ, وقال اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا تقاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا. سورہ مریم سمر 19 کی آیت نمبر 88. سورہ طہٰ کا ٹاپک کیا ہے معلوم؟ شریعت مشکل ہے آسان ہے؟ آسان ہے. پورے سورہ طہٰ پڑھ کے دیکھیں آپ, اس کے اندر شریعت آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. شروع کس سے دیکھیں؟ طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقا. اے نبی ہم نے آپ پر اس لیے قرآن نے اتارا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں, مصیبت میں پڑ جائیں, یہ تو آپ کو مدد کرنے کے لیے اتارا گیا ہے. اور فلاں نے جب اسلام کا راستہ چھوڑ دیا تو مشقت میں پڑ گیا. آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب نافرمانی کی اللہ کی تو مشقت میں پڑ گئے. یعنی آدمی مشقت میں کب آتا ہے؟ جب اسلام کو چھوڑ دیتا ہے. آدمی مشقت سے باہر کب نکلتا ہے؟ جب واپس اسلام کو پکڑ لیتا ہے. یہ ہے سورہ طہٰ کا خلاصہ. سورہ انبیاء کے اندر نبیوں کے قصے ہیں, یعنی ثابت قدم تم کو اگر دعوتی کام میں رہنا ہے تو سورہ انبیاء پڑھ لیا کرو. جب بھی آپ کو پرابلم ہو رہا, آج کل دعوتی کام کرنا دل نہیں بول رہا بھائی, ارے دیکھ لیا میں سب کو نئے سدھرتے قوم, اپن کمالے کے باہر نکل جائیں گے,
अरे बाहर जाए तो वहां पर अच्छे फरिश्ते बैठे हुए, वक्त कफीला बैठे खा लेते हो पूरा, ऐसा कुछ भी नहीं, जा रहो काम करो, सीधी सीधी बात जो है डू द, यहां गए तो हो जाता वहां गए, ऐसा कुछ भी नहीं, डू द पॉसिबल, जो मुमकिन है जहां मुमकिन है करिए। तो सूरह अंबिया के अंदर इस्तेकामत, जरा भी इस्तेकामत में जरा तो जलजला आ रहा तो सूरह अंबिया पढ़ लिया करिए। सूरह हज के अंदर बताया गया कि उम्मत और यूनिटी कायम करने के लिए हज का एक बहुत बड़ा रोल है। सूरह हज के अंदर पूरी उम्मत को और इंसानियत को एक जा पर जमा करने के लिए हज का एक बहुत बड़ा रोल है। सूरह हज के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वाकयात भी आपको मिलेंगे। आपको मैंने कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्यों, इसलिए कि जो कुफ्फारे कुरैश थे, अब सूरह हज को बाद में मदनी कहा, बाद में मक्की कहा, यह अलग टॉपिक है। अक्सर जो मक्की सूरत है कुफ्फारे कुरैश को नसीहत की गई, मदीना आने के बाद भी कुफ्फारे कुरैश को नसीहत करते हुए कुछ सूरतें उतरी। देखो अभी भी तुम सता रहे, देखो आखिर में तुम्हारा अंजाम अच्छा होने वाला नहीं है। मक्का से आ भी गए मदीना में, तब भी कुफ्फारे कुरैश क्या कर रहे थे, मदीने में जाके खत्म कर देंगे मदीने में, तो निकल गए बाद भी चैन न था, तो यहां पर भी कुछ सूरे उनके लिए उतरे। तो मदनी होने से कुफ्फारे कुरैश को छोड़ नहीं दिया गया था, लेकिन सिर्फ कुफ्फारे कुरैश ही नहीं है, इस टाइप के जितने भी हमारे जमाने में आ जाएंगे सब मुराद होते। अगर हम भी वो कैटेगरी में जा रहे हैं तो हम भी आ जाते, खाली कुफ्फारे कुरैश को बोल रहे कुरान में चलता। अरशद भाई बोले कुफ्फारे कुरैश को बोले, अपने को तो कुछ भी नहीं, अपन सेफ साइड है बोले, ऐसा कुछ भी नहीं बोला मैं, बोला सुने आप लोग नहीं सुने। सूरह हज, सूरह मोमिनून सूरह नंबर 23, सूरह मोमिनून, उसके बाद सूरह नूर, सूरह मोमिनून सूरह हज खत्म हो रहा, शहादत हक का फरीदा कायम करो बोलकर क्या है सूरह हज का अख्तिताम, क्या है कोई बता सकते, वजाहिदु फिल्लाही हक का जिहादी, अल्लाह के राह में जिद्दोजहद करो, मेहनत करो, यहां तक के इतमाम हुज्जत करके गवाही कायम कर दो बोल रहे। क्या गवाही, कयामत के दिन आके बोलेगा नहीं अल्लाह मुझे तो कोई इस्लाम बताने वाला नहीं आया, बोलते इंशाल्लाह यूआरसी की टीम आ जाना, उधर से आसलाम पीडिया की टीम आ जाना, पूरे दावा सेंटरों की टीम आ जाना इंशाल्लाह। क्या नहीं, नहीं हम बताए थे इनको, अल्लाह बोले पूरे दाइयां हमारे जितने भी यहां पर बैठे हुए हैं जितने यहां नहीं है, अल्लाह सबको क़यामत के दिन इस काबिल बनाए अल्लाह हमको कि हम क़यामत के दिन कोई सवाल खड़ा करें तो हम ठहर के बताएं नहीं नहीं मैं तो बताया था इस्लाम, ए चुप मैं बताया था, तो बताया था। इसको कहते हैं शहादत हक का फरीदा। तो शहादत हक का फरीदा अदा करने वालों के सिफतें क्या होते हैं सूरह मोमिनून में, कद अफलहल मोमिनून الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم, यानी पूरे सिफतें हैं सूरह मोमिनून, और साथ साथ में एतराजात, जितने भी एतराजात हो रहे उसके जवाब है सूरह मोमिनून के अंदर, बाकी के डिटेल बुक में है, बाद में आप लोग आराम से पढ़ सकते हैं। मैं आपको हिंट दे रहा हूं कि भाई इसमें यह है, इसमें यह पढ़ना है तो आप ये पढ़िए बोल सूरह मोमिनून। सूरह नूर, सूरह मोमिनून में क्या है, इंफरादी इंप्लीमेंटेशन है, इस्लाम का इंफरादी इंप्लीमेंटेशन में करना है तो सूरह मोमिनून है। धरती पर अगर मैं इस्लाम को नाफिस करने का मैं शौक है मेरे अंदर, रखना है नहीं जज्बा, अल्लाह की जमीन पर अल्लाह का हुक्म नाफिस करने का शौक होना है, होना है, तो सूरह नूर में बताया गया ऐसा कायम करो, ऐसा कायम करो, पूरा डिटेल। सूरह मोमिनून में इंडिविजुअल, सूरह नूर में पूरे कौम और पूरे इंसानों पर, पूरे जमीन पर कायम करने की कोशिश कैसे करना चाहिए उसके डिटेल पूरे आपको सूरह नूर में, सूरह नंबर 24 है। सूरह फुरकान, हक और बातिल में फर्क, जितने सवालात कुफ्फारे कुरैश के कुरान मजीद पर रसूलों पर थे सूरह फुरकान में जवाब दिया गया, खास तौर से सूरह फुरकान में इबादुर रहमान, सूरह फुरकान में इबादुर रहमान, इबादुर रहमान की क्या सिफतें हैं भाई, चलो कम से कम ये भी सीख लिए तो बहुत काफी है। पहली चीज क्या है, तवाज़ो, तवाज़ो, तवाज़ो माने डाउन टू अर्थ या अंडर टू अर्थ, बल मैं फकीर, मैं भिकारी, मैं तो नाचीज, इतना भी नहीं गिर जाना, नॉर्मल रहना, मैं कौन हूं ऐसा भी नहीं, दरमियान, व इबादुर रहमान الذين يمشون على الارض هونا, दरमियान, व اذا خاطبهم الجاهلون قالوا, हर एक से उलझना नहीं, टाइम वो नहीं है लड़ने का, बाल लड़ने का इतना शौर था वो छेड़ रहा, क्या देखते क्या आज कभी नहीं छेड़ रहे, अरे नहीं भाई वही बोल रहा हूँ, अरे चुपते जाते रहते बाल, वो आदत नहीं होने, तो उल्टा अभी उल्टा ऐसा कोई जाहिल मिला तो भाई हाँ सी आप ही बड़े अच्छे, अपन रास्ता लेते रहे ना, पानी कैसा, पानी वहां ठहरता पत्थर के पास, क्या करता होशारी से ऐसा जाके फिर पत्थर के पीछे रास्ता लेके निकलता, होशार है दो ऐसा रहना पानी कैसा, वहां ठहर के तू दरम्यान में क्यों आया, तू हट, बोले तो टाइम वेस्ट होता, क्योंकि
पानी की खदर उस पत्थर को नहीं है, लेकिन ये पानी आगे देंगे उस किसान को, इस पानी की बहुत खदर है। तुम खदर वाले के पास जाओ, ये पत्थर के पास ठहर के टाइम वेस्ट मत करो, ये है पानी आपको सबक दे रहा है। तो तवाज़ो, और एक क्या है, एराब, जाहिरों से एराब, नमाज अच्छा पढ़ना, नमाज ज्यादा से ज्यादा पढ़ने की कोशिश करना, जितना हो सके अल्लाह ताला के, अल्लाह को ये जो सर है ना, ये झुका ये जलील हुआ ना बंदा, अल्लाह को बहुत पसंद, तो ये देना अल्लाह को, बार बार देना है। तो नफिल और तहज्जुद, जहन्नम के अज़ाब से बहुत डरते इबादुर रहमान, जन्नत में जाने वालों की सिफतें बता रहे सूरह फुरकान में, जहन्नम से बहुत डरते, और खर्च करने में मियाना रवि, खूब दे डाले, दूसरे दिन फिर जाके खर्दा मंग रहे, वैसा भी नहीं, और देरेश नहीं, कुछ भी बोले तो ता हाथ डालते डालते जेब फट जाना, लेकिन निकल रहा है बेचारा, उन्हें आखिरी में 54 आवाजों वाला चंदा देते, टप बोलते, पूरी मस्जिद में आवाज आती, दिए दिए दिए, बगैर आवाज वाला देना, पैसे नोटा 500 की आवाज ही नहीं रहना। तो दरमियाना बहरहाल जो इस्तेताअत है, डू द पॉसिबल, अपने शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले, शिर्क नहीं करने वाले, गुना हो जाता है तो फौरन फिर अल्लाह को मनवा लेते, गुना नहीं होता नहीं बोल रहे, होता इंसान है तो गुना होता, अब कोई बोल रहा नहीं मैं ऐसा कर रहा हूं कि नफ्सिच कुचल देना वो गुना होना ही नहीं, बोले तो वो गैरफितरी बातें, इंसान है तो कुछ होता, मायूस होने की जरूरत नहीं है। तो इसलिए अच्छे वो लोग हैं जो फौरन आते। अब बाद लोग, अरशद भाई तौबा का कॉन्सेप्ट है ना इस्लाम में? हाँ है ना, तो मैं इतवार को ऐसा करना चाह रहा हूँ, पीर को तौबा करना चाह रहा हूँ, फिर मंगल को ऐसा करके, फिर ऐसा करके, वीकेंड वीकेंड में आते कर लेता हूँ, फिर ऑफिस को जाते हैं तौबा कर लेता हूँ, कैसा है अरशद? मतलब घर में बर्नॉल है क्या? बर्नॉल हाँ है, उससे क्यों रखते हो? उंगली जल गई तो लगाने के वास्ते, अब घर में बर्नॉल लेकर उंगली लगा ले, उंगली जा के जला लेते, जल गई तो कर लेने का है, निकलने का एक वो एग्जिट प्लान है, वो स्ट्रैटेजी प्लान नहीं है, ऐसा कर लो ऐसा कर लो, उससे पहले मर गए तो अरे हो तो ऐसा। तो बहरहाल उनको तखवा वाले लोगों को के लीडर बनने की ख्वाहिश होती है। बाद लोग क्या करते मालूम, मैं भी बुरा तुम भी बुरा रहो, आपस में बैठ के बांट लेंगे बोलना है। तो ऐसे लोगों के इमाम ने, भाई मैं ऐसा नहीं करता, प्लीज तुम भी मेरे साथ रहे तो सीधे रहना, तखवा वालों के इमाम बनते वो लोग। ऐसा ग्रुप, ऐसा कुछ भी मत बना लीजिए, ऐसे लोगों को अपना जो जिसके आने से आपके कैरेक्टर खराब हो जाए। अच्छा है दोस्त, नहीं सही नहीं करा तो भाई नको, तुम्हारी वजह से मेरे पर असर पड़ा, अपर समझ जाना, ऐसा ऐसा पैसा उधर आता वो रख लेना, वो ना तुम भी है ना, सेम हाँ सेम, वैसा नहीं रहना। मुत्तकियों के इमाम क्या बोले, वजअलना लिलमुत्तकीना, तो जरा ऐसे खिसम का जो स्टार्टिंग थे अल्लाह हिफाज़त फरमा। और अल्लाह के जब नशानियां आते हैं तो वो अंधे भरे होकर नहीं गिरते। हसन बसीर रहमतुल्लाह अलैह के पास आए, आकर बोले शेख वहां पर कुछ ऐसे दीनदार लोग आए हुए हैं, दीनदार, ऐसा अल्लाह का जिक्र आते गिर जा रहे हो ना, या मालिक बोले गिर जा, इतने दीनदार तो आपको कभी हम ना गिरते हुए देखे। तो उन्होंने बोले इनको क्या करो, दीवार पे बिठा के फिर अल्लाह का जिक्र करो, गिरते क्या देखेंगे, वो उतने हुशार हो ना, माँ यहाँ गिरे तो मारा पड़ते रहे, बोले यहाँ गिरे तो लोगों में बहुत दीनदार है माशाल्लाह, बहुत दिन बाल लोगों की आदत रहती बहुत दीनदार बताने की, रहते नहीं वो गलत है। नबी ने फरमाया कि झूठा का लिबास मत पहनो, जितना है बस है नॉर्मल भाई, नहीं है अल्लाह के पास रहना है, पब्लिक में कोई बोल अरे इनको ज्यादा देखने में कुछ भी नहीं दिख रहे ना, मदीने से भी आए हुए MBA कर लेके, रहन दो भाई ऐसा रहन दो बस, तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं करने को, अल्लाह के लिए करने, क्या शेख क्या जरूरत है MBA करने, दुनियादारी शेख छोड़ो, आलिम बोले तो फट्टे कपड़े पहन लेके ऐसा रहना, ये आप ऐसा पहन लेके रहते हैं, आलिम इतने दिख रहे हैं, रहन दो भाई तुम्हारे लिए कर, अल्लाह के लिए कर रहा हूँ जो भी कर, मेरे को मालूम मेरा ईमान क्या, नहीं तो किसी के लिए नहीं करना, किसी के लिए कोई काम नहीं करना, सिर्फ अल्लाह के लिए करना इंशाल्लाह। तो जब अल्लाह का अंधे भरे नहीं, सोच समझ के गिरी, किसी की बात भी अंधे भरे होकर नहीं, है तो है नहीं तो नहीं है, कुरान और हदीस में है तो मानना है नहीं तो नहीं मानना है। बोले भैया शेख हम आपका बहुत एहतराम कर सकते लेकिन एक्सेप्ट नहीं कर सकते, बोल देना क्या बोलना, हम आपका बहुत एहतराम करते लेकिन एक्सेप्ट वही करेंगे जो अल्लाह और उसके रसूल का है, आपका एक्सेप्ट आपका रिस्पेक्ट करेंगे हम लेकिन एक्सेप्ट नहीं कर सकते। तो ये सारे नेक लोगों की सिफतें हैं, अल्लाह ताला हमको इनमें शुमार फरमा दे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, सूरह शौरा, काम करने का अंदाज अलग अलग हो सकता है, किसी को भी किसी के भी काम के प्रॉब्लम
अरे वो काम नहीं होता ऐसा नहीं बोलना चाहिए। स्टाइल अलग, कोई स्कूल डालता है दावत के काम के लिए, कोई दावा सेंटर चलाता है, कोई मदरसा चलाता है, हर एक का स्टाइल अलग है। किसी को भी गिराने का अख्तियार हर एक के, अल्लाह एक काम के लिए किसी कौम को पैदा किया, तो नहीं ये काम होता वो काम नहीं होता, किसी को अंडरस्टिमेट नहीं करना चाहिए। हम एक दूसरे के कंप्यूटर नहीं, हम एक दूसरे के काम, हमको एक दूसरे का सपोर्टर बनना है। हम लोग कॉम्पिटिशन में आ जाते हैं, वैसा नहीं होना चाहिए। तो सूरह शोरा पोएट्री के जरिए से भी दावत का काम हो सकता है। हसान बिन साबित रजी अल्लाह तआला उन्होंने दिफा किया, क्या बोले, उन्होंने भी वैसे शेर लिखे जैसा वो शेर, आदिमना खैलना इल्लम। शेर आप पढ़ते आप लोग मुस्कुरा रहे, क्या बात है, बहुत आप लोग भी शायर है, दमोत रखना, पोएट्री में बहुत शौक है। क्या बोले, अफजतुल असाबि फल जिवाउ, तो दूर से अंधेरे में डेजर्ट में तसव्वुर करो ऊंटनी आ रही, कैसा आती ऊंटनी, ऐसा नहीं आती, इसको बोलते हुदी खान, सेम वैसा आना रिदम, इसको बोलते हैं उरूद अशार, अपद्दतुल असाबि फल जिवाउ इलादरा मंजिलुहा खलाउ दियारुम मिन बनिल हसहास कफरुन तुअफ्फिहा रवामिसु वस्समाउ अदिमना खैलना इल्लम। तो ये आखिर में अस्तान बिन साबित के जो अशार है ना, वो कुफ्फार कुरैश को इतना भाई, क्योंकि बोला शायर की शायरी अंदाज में उनको जवाब देता तो वो बहुत टफ, बहुत हिल जाते थे। हर जगह में एक स्टाइल होता बात करने का, उस अंदाज में अगर आप बात करें तो लोग हिल जाते। तो हर जगह, अब आंध्रा में जो है तेलुगु में आप किसी भी गैर मुस्लिम को समझाएं कितना जल्दी खुश होता, अब उर्दू में समझाएं तो बहुत उतना जल्दी असर नहीं आता। इसलिए मैं कहता हूँ तेलुगु वाले बहुत अजर ले ले रहे हैं, कोई बात नहीं, हम भी अरबी इंग्लिश बहुत सारी चीज़ हमारे को भी अल्लाह दिया है, टेक्नोलॉजी है, वहाँ से करके अजर ले लेंगे इंशाल्लाह। तेलुगु नहीं है तो क्या हुआ, दूसरे चीज़ देख लेना क्या क्या, अब वो नहीं है वो नहीं है बोले तो रोती सुरता कैसा नहीं रहना, जो मिला अल्हम्दुलिल्लाह उसमें आगे बढ़ा, अल्लाह चाहे तो अजर दे सकता ना। तो टेक्नोलॉजी में दिमाग चलता है, इसकी कोई लैंग्वेज नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, सब समझ जा सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो जो मिला अपॉर्चुनिटी पर नजर रहना है, मसाइल मसाइल, अभी मुसलमान जो है मसाइल कॉन्शियस माइंड है, क्या है कुछ भी बोलते ना बहुत मसले रहते शेख वो काम मत करो, अपन स्कूल डालेंगे, अरे बच्चे बहुत सताते अम्मी अब्बा के बहुत करते, अच्छा सॉफ्टवेयर कंपनी डालेंगे बहुत धोखे रहते हैं उसमें, करना क्या कुछ भी, कुछ भी नहीं भी करे तो बहुत परेशान रहते। तो मसाइल कॉन्शियस, अपॉर्चुनिटी कॉन्शियस नहीं हमारे अंदर, कॉन्शियसनेस अपॉर्चुनिटी अवेल करना, जहां देखो अपॉर्चुनिटी निकालने की कोशिश करना, उम्मत मुस्लिम को मजबूत करना, इस्लाम फैलाना इंशाल्लाह। रेडी इंशाल्लाह। तो सूरह शोरा में क्या अलग अलग स्टाइल में काम हो सकता है वो बताया गया। सूरह नमल के अंदर एडवांस टाइप के जो लोग होते हैं उन पर अगर दावत का काम करना है तो सूरह नमल एक मरतबा पढ़ लेना। एडवांस कंट्रीज एरिया पार्लियामेंट बड़े बड़े ऐसे ऐसे मकामात पर तो सूरह नमल एक मरतबा पढ़ के गए तो गट आता। कौन है सूरह नमल में किसका जिक्र है, सुलेमान अलैहिस्सलाम, कैसी बादशाह था उसके अंदर चूंटी का भी जिक्र आ रहा, तो वेल ऑर्गेनाइज अंदाज में आ रहा। चूंटी क्या कह रही है, चूंटी का वो कम्युनिकेशन कैसा है देखो, चूंटी क्या कह रही है देखो, कहीं सुलेमान तुम्हें रौन ना दे तब के उनको वो अनजाने में कर रहे हैं। चूंटी को मालूम है कि नेक आदमी जानबूझ के नहीं सताता। अल्लाह हमारे बारे में वैसे कोई गवाही दिला दे, मुसलमानों के बारे में भी, कि ये लोग अनजानबूझ के कभी भी कुछ भी नहीं कर सकते। क्या चूंटी क्या कह रहे हैं, कहीं वो जानते नहीं। और चूंटी कितनी छोटी है, चूंटी का सर कितना छोटा है, उस सर का दिमाग कितना छोटा है, उस दिमाग में ये बात है कि मेरे कौम का नुकसान नहीं होना चाहिए। हम किसी को जहन्नम में जाते ऐसे ही देख सकते क्या, क्या वो कौम नहीं है। चूंटी अपने कौम का नुकसान पसंद नहीं कर रही, अगर ये गैर मुस्लिम जहन्नम में जा रहा है तो क्या वो इंसान कैटेगरी का नहीं है क्या। तो इसमें सबक ये है कि चूंटी से सबक लो कम से कम, वो अपने कौम का नुकसान पहुंचता है और हम हजारों को जहन्नम में जाते हुए देख रहे हैं। हजारों छोड़िए, अपने बच्चे को जहन्नम में, बाप क्या करता है, बाप जाते आते शौहर जाते आते नमाज फजर की नमाज को निकलता लेकिन बीवी को नहीं उठाता, बल्कि अपनी भी बेडशीट अरे उठा के सो जाओ मां सो जाओ, तुमको तो जहन्नम में जानना है, तुम बहुत सताते टाइम पे खाने थे एक और एक लोमा, बहुत सताती नमाज नहीं पढ़ना, नो पढ़े तो फिर जन्नत में जा। बच्चा तू भी, तू बहुत पैसे मंगा था, तू जाना नहीं और एक लेना,
अभी थपक के भी जाते हैं, ये सेल्फिश है। हु अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, सेल्फिश वो होता है जो सिर्फ अपना ख्याल रखता है, बच्चों का ख्याल नहीं है, बीवी का, खानदान का, अपने माशरे का, सोसाइटी का, मतलब एक उसको फिक्र नहीं है। मैं सीख लिया अपने हद तक, अरे आके सिखाओ भी जरा कौम को। नहीं, कौम वो सिखाए ना, वो लोग बहुत बाद में नामा रखते, वो सिखाए ना, वो आखिरी में अपने पैसे लेते, वो सिखाए ना, वो नहीं, इन लोग ऐसा रहने दो ना, जाहिल रहे तो अच्छा है ना, ज्यादा सीख लेना, आके सवाल करते बहुत ज्यादा, ऐसा अजीब अजीब अंदाज मेरा, शैतान जो है ना धोखे में रखा। इल्म है फैलाने की फिक्र नहीं, माल है अल्लाह के रहा, अल्लाह महरूम कर दिया इल्म को बांटने से, माल को बांटने से। अल्लाह दुआ कीजिए कि अल्लाह हमको उनमें से ना बनाए। इल्म को फैलाना, माल लगाना, सलाहियत लगाना, जो मुमकिन है दबान की तो अल्लाह के राह में। सूरह नमल में आप देखिए कैसे बताया जा रहा, सूरह नमल और सूरह सुलेमान सलातुल्लाह बिल्किस के वाक्य में एक सबक है, क्या है देखिए आप। सुलेमान सलातुल्लाह कहां पर है, सीरिया के एरिया में, और बिल्किस को एरिया में है यमन, दोनों के दरमियान कितने किलोमीटर है, 2000 किलोमीटर। ऐसा पलक झपकते ही ला के रख देते, तो 2000 किलोमीटर वो इतना वजन भारी भरकम तखत जो है ना आसमान में उड़ते कैसे गया, कैसे लाया गया, यानी कि एडवांस जो टाइप की जो टेक्नोलॉजी हो सकती है उसका जो जिक्र, एक जिसको कहते हैं एडवांसमेंट, कल्चर, कल्चरल डेवलपमेंट, एडवांसमेंट, इस टाइप के जो कुछ भी हो सकते हैं सूरह नमल में। तो अगर आप ये सूरह पढ़ेंगे तो आपको, अरे भाई हर लेवल पे इस्लाम का दावत का काम करना है, हर लेवल पर दावत का काम करना चाहिए, तो आपको एक ये मिलेगा सूरह नमल। सूरह कसस के अंदर आप देखेंगे, सूरह यूसुफ के अंदर गलती करने वाला वापस आया, जैसे वो औरत क्या बोली, मैं तोहमत लगा दी थी, नहीं यूसुफ अलैहिस्सलाम ऐसा नहीं थे, मेरे से गलती हुई, वापस आए। लेकिन सूरह कसस के अंदर गलती करने वाला वापस नहीं आ रहा, फिरौन, हामान, कारून, नहीं ऐसा ही रहता। बाद लोग बोलते भाई आप जरा सुधर जाना था, ऐसे रहे तो दुनिया चलती, नहीं तो नहीं चलती, कारोबार ऐसा चलता, आप सुधरना तो सुधरो, नहीं तो चलो यहाँ, हम ऐसे रहते, ये दुनिया ऐसी ऐसे ही मान, तो बेचारा भटकने के ये लेवल पर है, किसे सुनना चाहता नहीं है। तो ये तकब्बुर की आला मिसालें कभी हो जाती हैं, अगर सही हक पर है तो आप मत बदलिए। अरे बदलो, बोले अरशद भाई बोलते, हक को बदल के बातिल में, हक पे तो डट जाइए, फिर कोई मसला नहीं है, गलत चीज पे डटना, फिरौन है, हामान है, कारून है, ये वापस नहीं लौटे तो आखिर में इनका क्या हुआ। सूरह कसस के अंदर आप गौर करेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी में, बहुत सूरह कसस पढ़ के देखिए बहुत ज्यादा मुशाबहत है। देखिए 10 साल मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन वो क्या बनी इसराइल को जाके खाली समझाने, यूं कर तो मर गया, अरे मरीज गया, अरे भाई वो ऐसा मुक्का था खतरनाक, कबदतन बोलते, दूसरे दिन खाली ऐसा आगे बढ़ रहे थे, तुम मेरे को ही मारते, उन्हें भाग चीखा मारते, यानी कि तो क्या तुम मुझे ही मारो कल जैसा, तो डिस्क्लोज हो गया कि अरे इशा मूसा अलैहिस्सलाम ने मारा। लेकिन उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम गाँव गए, तो गाँव में दावत का काम कैसे होना चाहिए। मिस्र उस जमाने का मोस्ट सिविलाइज सिटी था उस जमाने में, वहां पर मूसा अलैहिस्सलाम ने कैसा काम किया, फिर गांव में गए तो कैसा उन्होंने काम किया। अगर आपको ये पढ़ना है, गांव का तरीका अलग, सिटी का तरीका अलग, जेल का तरीका अलग, लेकिन दावत का काम कभी छोड़े, हालात कैसे भी हो तौहीद का काम कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। तो 10 साल ये उस गांव में रह के फिर वापस आए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आप देखिए, आप मदीने के अंदर 10 साल यहां पर भी गुजारे, मुशाबत है, फिर वापस फतेह मक्का 8 साल के बाद गए, फिर वापस आ गए मदीना। तो मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी में और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में और यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी में आप देखिए, वापस आए फिर कौम को बचा के निकाल लिए, जो बचना था बचा, जो तबाह होना था तबाह हो गया। कुफ्फारे कुरैश को भी वार्निंग है, ये मूसा ये नबी वापस फिर मक्का आएंगे और आकर जो सीधा है वापस रहेगा, जो नहीं है अबू जहल की तरह, जो सही है अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला की तरह अच्छे हो जाएंगे, खालिद बिन वलीद की तरह अच्छे हो जाएंगे, सुफियान रज़ी अल्लाह तआला की तरह अच्छे हो जाएंगे। यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी में भी देखिए, भाइयों ने हसद करके उनको उनके देश से निकाल दिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी कुफ्फारे कुरैश ने हसद में आकर क्या किया, उनको मक्के से निकलने पर मजबूर कर दिया। लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के कंट्रोल में पूरे आ गए, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, ला तसरीब अलै, क्या बोले, आज तुम पर कोई चीज न जाओ, माफ कर दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मक्का जब फतह हुआ तो उस वक्त पर आकर क्या बोले, आज तुम पर कोई भी कोई क्या है वाक्य, कैसा वाक्य है मालूम, 13 किताबों में आया हदीस के अंदर, कि जो अबू सुफियान के घर में जाए,
दुश्मन है, दुश्मनों का सरदार है। अक्सर क्या होता है, बोलते आया ऊंट पहाड़ के नीचे, बोलता आज फुल दबा दो, ऐसा करो उसकी नस्लें याद रखना, बोलते अक्सर क्या करते, दुश्मन अगर आपके कंट्रोल में आया तो उसको खूब मारते आप, ये जनरल तरीका है। ये ऑर्डिनरी आदमी ऐसा ही करता, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आदमी ऐसा नहीं करता। दुश्मन अगर आ गया, अब उसको मैं अच्छे अखलाक बता के और इस्लाम की तरफ कैसे लाऊंगा, ऐसा सोचता एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या, अक्सर क्या होता जहीं पर भी जाकर फतह हो जाती तो वहां का जो सरगना होता उसको खूब मारते ताकि पूरी कौम सुधर करे। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाए, ये जो पूरा सरगना और सरदार है सुफियान, सुफियान बोले जो सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर में चला जाए उसको भी पनाह है बोल दी, यानी कि इज्जत देना। तसव्वुर करिए कि सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर में अचानक सब लोग आ रहे, आकर भाई क्यों आ रहे तुम लोग, आज आपके घर में आए तो पनाह है भाई, तो इज्जत दी यहाँ पर जलील करें, इज्जत दिए। इज्जतदार आदमी इज्जत की जबान समझता है, फौरन सुफियान ने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद। आजाद आदमी को एहसान के जरिए से खरीद सकते हो, आजाद आदमी को सता के तुम कभी भी खरीद, किसी की बुरे औकात में साथ दे के उसका दिल जीत सकते हो। ऐसे जाए कितना भी खिला लो पिला लो दोस्त नहीं बनता, उसके जरूरत में मदद करो दोस्त बन जाता, दोस्त बनाने का गुर है। तो सूरह कसस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की झलकी मिलती है। सूरह अनकबूत, अनकबूत माने मकड़ी का जाला, यानी फितने, फितने इसके अंदर फितनों का जिक्र है। क्या मुसलमान समझ रखे हैं कि उनको आजमाइश नहीं होगी, क्या ऐसे ही छोड़ दिए जाएंगे, नहीं, इससे पहले जैसे आजमाइश आए तुम पर भी आएंगी आजमाइश, तुम नहीं चाहोगे कि फला हमारा हो जाए, लेकिन अल्लाह बना के रहेंगे आप क्या करते, नहीं भाई इनू नहीं आना था, इनू हमारे ऊपर नहीं आना था, अल्लाह लाता आप क्या करते, रहते नहीं रहते, नहीं रहते मैं डटते हूँ, कुछ भी हालात अल्लाह ला सकते हैं। तो मुसलमान डट के रहते नहीं रहते, रहते तो शुरू हो रहा। फितने का माना क्या है कोई बता सकते है? किताब दो चार किताबा देता हूं मैं, अब दो किताबा देंगे रिपीट देंगे। फितने का अरबिक में माना क्या है, कौन दे रहे हैं खवातीन में, नहीं आ रहा, अब मैं बड़े बड़े किताब बोल देना इस वक्त पे क्योंकि आ रहा नहीं देना जवाब, फिर नहीं बोल गया नहीं। फितने का अरबिक में लिटरल मीनिंग कुछ बताया था मैं, हाँ बोलिए, ये तो उसका डेफिनेशन है, मैं लिटरल सेंस बोल रहा हूँ, यानी कि लिटरल, ये अच्छा बोले आप माशाल्लाह। तो लिटरल यानी कि अरबिक लोगत में इसका माना क्या, डिक्शनरी, हाँ ये तो उसका डेफिनेशन है, यानी इसका टेक्निकल आजमाइश, ये उसका उर्दू वर्ड है आजमाइश को बोलते क्या, फितना जो बोलते, फितना जो वर्ड डिराइव हुआ डिक्शनरी में क्या माना है इसका, सोने को तपाना, सोने को आग में तपाना, इतना तपाना, सुनार क्या करता है सोने को करता है, आखिर में चमक आती है ना, इसको बोलते हैं सोना भट्टी में से गुजारने से सोना क्या बन जाता है, कुंदन बन जाता बोलते। तो मुसलमान भी आजमाइश से गुजर जाते हैं तो उनका ईमान चमकने लगता और मजबूत हो जाते, नेक आमाल करेंगे भी तो ईमान बढ़ता, लेकिन आजमाइशों से गुजार के अपने आप को ईमान बचा लिया आप तो और तेज बढ़ता। तो फितने का माना क्या है, असल माना लिटरल मीनिंग, हाँ तपाना किसी, तो खूब दम करना बोलते नहीं, मेरे को बहुत पसंद आता दम करना, आप लोग जब से दम दम कर रहा हूं, क्योंकि दम दिए तो बिरयानी अच्छी तैयार होती। तपाना उर्दू वर्ड है, अरबी में फितना बोलते हैं, खूब तपाना। तो सूरह अनकबूत जैसे जाले इधर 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 उधर आते ना, आपको नजर नहीं आते उधर आए, तो फितने भी ऐसे कभी उधर से आते कभी इधर से, अरे कभी बच्चा फितना बन जाता कभी बीवी बन जाती, अरे तू अच्छा था ना, अरे तुम करे आ रहे हो मेरे को धोखा, अरे तेरे पर तो थाइश ना रे भाई बोलते, अब नहीं खत्म में मायूस हो गया, बीवी तक कर्जा लिया जैसा, अरे कोई भी कर सकते, मैं इसके लिए क्या क्या नहीं करा, क्यों करे आप, अल्लाह के लिए करना था मेरे पास, मैं क्या क्या नहीं करा इसके लिए, क्यों करे, अरे आप भी अजीब है आलिम, ऐसा देते तसल्ली, ऐसा करे तो जल्दी सीखते भाई, मैं भी आपका है साहब तो हटाटा गया था आपको, मैं आपको बचाने से कर रहा हूँ, तरीका है साइकोलॉजिकल तरीका है, साइकोथेरापी पढ़े तो मालूम होता, साइकोलॉजिकल तरीके होते, अगर आप ज्यादा तस्वर, अरे आलिम साहब भी अटेस्ट कर रहे वाकई में कुछ हुआ शायद बोलते, और मायूस होता बेचारा, साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट है उसको। तो सूर्य अनकबूत कितने कहाँ से आते नहीं मालूम, अचानक जैसे मकड़ी का जाला कहाँ से आता नहीं मालूम, लेकिन उस फितने का से बचने का तरीका क्या बताया गया, फितनों से बचने का तरीका वो है अल्लाह ताला की वही,
सूरह कहफ में भी फितने का जिक्र आया। आखिरी में बचने का तरीका क्या मालूम, आखिरी क्या थे, फमन काना यरजू लिका अल्लाह फलयअमल अमलन सालिहन वला यशरिक बिइबादति रब्बिह। पूरे जिंदगी में आप जो अमल कर रहे हैं उसको कबूल होने के लिए कितने कंडीशन है, दो। पूरे काम किसको खुश करने के लिए करना है, तौहीद। किसके बतलाए हुए तरीके के मुताबिक करना है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो दो शर्तें हैं कोई भी अमल कबूल होना। आपकी नीयत बहुत अच्छी है लेकिन तरीका गलत है तो, आपका तरीका सही है लेकिन नीयत अच्छी नहीं रहे तो दो शर्तें हैं, इखलास और नबी की इत्तेबा। तो अनकबूत फितनों से बचना है तो ये दो रास्ते अपनाना है। सूरह रोम के अंदर बताया गया कि नशानियां खुले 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 खुले, इतने नशानियां, इतने अल्लाह ताला बार बार फरमा रहे इसमें नशानियां उन लोगों के लिए, इसमें नशानियां ना आयात आयात आयातुल्लाह बोल के जो वर्ड है ना, अगर आप नशानियों के बारे में पढ़ना है खासतौर से साइंटिस्ट किस्म के माइंड के लोग, उनको आप सूरह रोम एक मरतबा पढ़ा दीजिए। रोम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां भेजे गए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां भेजे गए राइट साइड पर कौन सी हुकूमत थी, फारस, फारसी बोलने वाले, किसरा। लेफ्ट साइड पर कौन सी हुकूमत थी, ऊपर रोम। रोम के लोगों का अकीदा क्या था, तीन मिलाकर एक, ईसाई थे वो लोग। फारस वालों का अकीदा क्या था, दो खुदा, यानी कि उनके पास क्या था अकीदा, मजूसी। कुरान मजीद में दिख रहा है मजूस, कुरान मजीद में आया साबिउन। मजूस किसको कहते हैं, आग की, साबी किसको कहते हैं कुरान, साबिउन तारों की पूजा करने वाले, आग की पूजा करने वाले, तारों की पूजा करने वाले, ये कौन थे, फारस के लोग थे। आग की पूजा क्यों करते थे, वो लोग कहते थे ये शर का खुदा है, और साबिउन तारा वो लोग कहते चमक है। उनके तस्वुर में क्या था बोले तो, ये ठंडा है ये गर्म है। आज की साइंस प्रूफ कर डाली कि भाई ये तारे में भी देखने में दूर से चमक रहा ना, वो हर चमकदार सोना नहीं होती, वो घर में गए तो उससे भी, वो सूरज से भी खतरनाक अंदर है आग। तो आज का पूरा ये पारसी एकदम डिसप्रूव हो गया, वो लोग सिंबल बना के, यही सिंबल यूरोप से ब्राह्मण आते आते आर्या हिंदुस्तान में जब आए। हिंदुस्तान में कितने कौम है, एक द्राविड़ा है दूसरी आर्यन है। द्राविड़ा पांच जबाने बोलते हैं, मराठी तेलुगु तमिल केरला कन्नड़, ये द्राविड़ा है। बाकी की जो हिंदी पट्टी है कौन है, पूरे आर्यन है। ये आर्यन कहां से आए, वो कितने की हजार साल पहले वो यूरोप से गोरे आके वो सिंधियों से शादी करे, तो वो वहां के गोरे और यहां के सौले दोनों मिले तो ब्राह्मण कारण निकला, आर्यन बने। आर्यन पूरे वेदों को ला के इंप्लीमेंटेशन को नहीं करते, और जितने भी द्राविड है वो लोग बोलते वेदास नहीं रहे तो अच्छा है बोलते। तब जाके द्राविड को वेदास सुना तो गुस्सा नहीं आता उसको। तो जो कौम जो समझती हो साइकोलॉजी समझाना पड़ेगा आपको। आर्यन को समझाना है तो वेदों से समझाना, द्राविड को वेदों से कुछ भी मतलब नहीं है, उनको दूसरी किताबें हैं, दूसरे शख्सियतें हैं, वो शख्सियतों से समझाना पड़ेगा, जैसा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जरिए से बार बार कुरान मजीद में समझाया गया। तो साइकोलॉजी समझने में आसानी रहेगी। तो ये जो पारसियों का अकीदा था दो खुदाओं का, वो हिंदुस्तान में आ गया। वो ये है कि हर फायदा देने वाले की भी पूजा करो, नुकसान से की भी पूजा करो, ताकि अपने आप को नुकसान से बचा सको। और तो कुरान मजीद में मजूसी और साबी कहकर हिंदुइज्म के अकीदे को भी घेर लिया गया है कॉन्सेप्ट के एतबार से। तो सूरह रोम, रोम के अंदर ईसाई थे, यहां पर जो है पारसी थे, ये दो खुदाओं के मानने वाले, यहां पर तीन मिलाकर एक। इस्लाम ने कहा कुल हुवल्लाह हुआ, दो भी नहीं चलते, तीन भी नहीं चलते, अहद ही चलता, खत्म। तो सूरह रोम के अंदर अल्लाह ताला नशानियां बताए, ईसाइत का खास तौर से इसके अंदर जिक्र है। रोम यानी यूरोप, उस जमाने, आज का जो यूरोप है वो उस जमाने का रोम है। रोम कितने मुल्कों में स्प्लिट हो गया आज, 37 कंट्रीज में। फारस कितने कंट्रीज में स्प्लिट हुआ आज, 17 कंट्रीज में। इतने बड़े बड़े बादशाहों को जाकर इस्लाम की दावत पेश की गई। सूरह रोम के बाद आता है सूरह नंबर 31 सूरह लुकमान। यानी कुफ्फारे कुरैश जो है, जैसे नबियों को जरा मानते हैं, साथ में बड़े बड़े शख्सियतों की भी इज्जत करते हैं। हर जगह पर होता, हिंदुस्तान में होता ना, कोई बड़ी शख्सियतों की बड़ी इज्जत करते। अगर आप गांधी का नाम लेके बोले तो जल्दी मानते, जरा हर जगह पर कुछ होता है। तो वहां पर लुकमान अलैहिस्सलाम एक बड़ी शख्सियत थे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे, ये जो लुकमान अलैहिस्सलाम है ना, ये भी शिर्क नहीं करते थे, इन शिर्क का, ये अपने बच्चे को भी कभी शिर्क करना नहीं सिखाया। बच्चे की तरबियत, अगर औलाद की तरबियत आप करना चाहते हैं तो हर बाप अक्सर क्या करते हैं, मां की जिम्मेदारी ज्यादा है बाप की,
मेरे ऊपर भी अप्लाई होता जरा, अक्सर क्या होता है, लेकिन बाप का अक्सर क्या करते हैं, बच्चा माँ को हवाले करवा लेते, बाप तवज्जो नहीं देते। लेकिन इस सूरह बताया जा रहा है कि यहाँ पर बच्चे की तरबियत के लिए कौन समझा रहे हैं, बाप। तो बाप का इन्वॉल्वमेंट बहुत जरूरी है, हमारे अहलिया खुश हो रहे होंगे। अच्छा जरा अमल करो इस पे, बोल के सफरों पे बहुत रहते अल्हम्दुलिल्लाह। तो क्वालिटी टाइम भी दे सकते हैं आप, क्वांटिटी टाइम जरूरी नहीं है, क्वालिटी टाइम भी दे सकते हैं इंशाल्लाह। खैर कुछ ना कुछ तो निकलेगा भाई। और तो लुकमान अलैहिस्सलाम अक्सर हम लोग कह रहे थे रोजा नमाज को बच्चे को ले जाते, फिर भी बच्चा बड़ा हो के जो इस्लाम से करीब नहीं आता। लोग बोलते इतना नमाज पढ़ा शेख, फिर भी इस्लाम का जज्बा ज्यादा नहीं बच्चे में। आप फिजिकल ट्रेनिंग दिए, मेंटल ट्रेनिंग नहीं दिए उसको, उठक बैठक की ट्रेनिंग दिए। क्या बोले लुकमान सलाम का, ए बेटे तू अगर कुछ भी करेगा ना, पहाड़ों में कहीं भी छुप के कर ले, खयामत में अल्लाह लाकर रख डालता। इसको कहते हैं मेंटल प्रोग्रामिंग करना, इंटेलेक्चुअल तरबियत की जरूरत है। ये फिजिकल तरबियत काफी नहीं, नमाज पढ़ा रहे मौल साहब को, मौल साहब जरा कायदा पढ़ा, ओ कायदा हो गया, उसके बाद फूल का हार, उसके बाद उनको एकदम दूल्हा, उन्हें सकता अच्छा कायदा पढ़ लिया, कायदा फट गया, अरे फूल पढ़ रहा बच्चा मेरा, कायदा फाड़ देना, मौल साहब अच्छी लकड़ी से मारना, मोटी लकड़ी से हकद। ये सब क्या है, ऊपर ऊपर का है, असल क्या है, मेंटल प्रोग्राम। कुरान में क्या है, तदब्बुर करो, तर्जमा पढ़ाओ बच्चे को, सहाबा के वाकयात पढ़ाओ, पूरी सीरत पढ़ा डालो, तब जाके आप देखो बच्चा कैसा निकलता है इंशाल्लाह। मेंटल इंटेलेक्चुअल ट्रेनिंग की जरूरत है, सिर्फ फिजिकल ट्रेनिंग का, फिजिकल के साथ साथ इंटेलेक्चुअल ट्रेनिंग की जरूरत है, इस पर तवज्जो देनी। सूरह सजदा में है खुजू, झुकना, अल्लाह को बहुत पसंद है झुकना। कई किस्म के कुरान मजीद पर एतराजात थे, उसके जवाब दिए गए। मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र इसके अंदर खास तौर पर, इसमें यह बत सूरह सजदा बताया जा रहा है। तौरात की मुखालफत करने वाले क्या हो गए, तबाह हो गए फिरौन। ए कुफ्फारे कुरैश, तुम भी कुरान की मुखालफत कर रहे हो, बेहतर है कि झुक जाओ, मान लो इसको। यह है सूरह सजदा का टारगेट पूरा हुआ, 32 सूरह इंशाल्लाह। फिर नमाज के बाद